12 नहीं बजे लेकर। So we can start with the introduction and then we can. People will be there, do you think? Yes, sir. They'll be joining gradually. So I'll just check. Why don't you start at 12? So introduction will take a couple of minutes. So I'm planning to give. Okay. So hello everyone. Hello Vanessa. Good afternoon everyone. Today at MLF we are meeting a very distinguished personality and guest. Dr. Vinay Kumar from Patna. Dr. Vinay is a well-known psychiatrist and author. Kuch technical glitch hai, main ek second. Yeah, it should be fine. Dr. Vinay Kumar is a well-known psychiatrist and author. This is such a precious combination that I'm already feeling really lucky to have him here in our studio. In the times of Corona, we have seen that people have been impacted not only physically, but psychologically as well. A lot of issues of people committing suicides, people getting depressed, young people feeling bad about their lives and the illness has been rounding the internet and different media sections. And when we are already fighting with such fear of an unknown and unseen physical ailment, and at the same time hit by a fear factor, our psychology is compromised on every level. So today we have invited Sir Vinay, who is a very amazing combination of a writer as well as a psychiatrist. So we'll be talking to him, and we feel that this is a very good occasion to put him on air on MLF. So sir, very good afternoon. Pranam, namaste. Thank you very much for inviting me. Thank you, sir. Sir, I'll be starting with my first question. We will have a conversation like where you'll be answering my questions that I'll be posing to you, and we'll be talking around the questions. So sir, please let our audience know about your journey as a psychiatrist and a widely followed poet and author. Shruti, at the outset, I would like to clarify, we are addressing our audience? Some students or people from Bihar and different parts of India, what? So because that will decide the language of conversation, whether I should continue in English or should talk in Hindi, so that I can reach to wider audience. Sir, you can use both the languages. Both our the languages. Audience should be fine. Fine. Yeah. Fine. Because you see, if we talk about Madhubani, yes, the first language is reminded is the Sanskrit. Second language comes to our mind is Maithili. Yeah. Third language comes to our mind is Hindi, and English comes at last. Urdu somewhere in between, because we have many good poets in Urdu also from Mithila region. Considering this, I think it would be better if we talk in language of. I'll try to speak Maithili if needed, but my preferred language would be Hindi to communicate, because you see, considering the basic main language of Bihar and people who are from this region and who are connected. If required, yes. I'll use English as well. Anyway, so sure. Yes, who have inquired my journey as a poet and psychiatrist. Hindi mein shuru karna padega isko, because the journey as a poet had started in what you call vernacular, what you call dialect, local language. So my life started in
a region which you call Magad. Magad and Mithila are both literally opposed to it. So I belong to Magad area, and my journey started as a poet in that locality only. So permit me to start a conversation in Hindi. Okay. So I'm all here to take permissions from you. Fine. आगे का कन्वर्सेशन बिल्कुल हिंदी में रखते हैं. Fine, fine, fine. नहीं, what happens? Your generation is quite comfortable in English, rather more comfortable than English, and we try to be able to talk to you in your language. So it becomes kind of. I remember a scene from our film Aakhri Rasta, in which Amitabh Bachchan, in both avatars, father and son, and father was a literate person, and he acquired English knowledge of English and was able to converse. And child didn't become a big longer Amitabh Bachchan. He was able to converse fluently, and so we talk usually in father Amitabh Bachchan's language, and your generation talks in son Amitabh Bachchan's language. सर मिथिला के बाद बताऊंगी अपने बिहार के इनफैक्ट नॉट जस्ट मिथिला कि सर एक तो बहुत अच्छा एक्सपोजर मिलता है हमें कि जो भी फॉरेन लैंग्वेज है वो तो सर सीखना पड़ता है लेकिन बीइंग फ्रॉम मिथिला रीजन वी आर वेरी मच कंफर्टेबल विद हिंदी मतलब नो मैटर कि कहाँ काम कर रहे हैं व्हेन वी आर बैक वी आर लाइक ऑल सेट फॉर हिंदी तो सर सब बहुत ठीक है हम हिंदी में बात करेंगे हमने भाषाएं सिखाई है लिपिदत्त नाम के एक ब्राह्मण गए थे तिब्बत और उन्होंने उनके पास अच्छी लिपि नहीं थी उनकी उनकी जो लिपि थी उस लिपि को विकसित करने में लिपिदत्त ने बहुत भूमिका निभाई थी तो हमारे यहाँ फोनेटिक्स हमारे यहाँ साइन लैंग्वेज रिटन लैंग्वेज सबकी बहुत रिच ट्रेडिशन है हमारे यहाँ पूरे कंट्री में हमें हम उसको भूलते जा रहे हैं या उस पर चर्चा नहीं होती शायद होती होगी विश्वविद्यालयों में हम लोग तो विश्वविद्यालयों के बाहर तो मैं अपनी यात्रा पे आता हूँ असल में मैं कविताएं लिख सकता हूँ या नहीं ये चौथी क्लास में महसूस हुआ था जब मैं एक नाटक देखने गया था और वो प्रहलाद और हिरण्यकश्यप के जो की जो कहानी है उस पर लौटने के बाद सुबह सुबह हम लोग गांव में खेलने के लिए बच्चे चलते थे तो मैंने कहा कि मैंने एक गाना बनाया है पंक्ति दिया बाकी तो कुछ याद है एक पंक्ति याद है कि हिरण्यकश्यप के राज में घोर पाप अंधियारा था और उसके बाद प्रहलाद ने राम नाम उच्चारा था फोर्थ का बच्चा यही कुछ कर सकता था ऐसे ही कुछ तुक मिला तो बचपन से मेरी खास रुचि हो गई थी राइमिंग वर्ड्स में सेंटेंसेज अगर हैं तो वो एक जैसे बने बराबर बने आज मैं रेट्रोस्पेक्टिवली देख पाता हूँ उसको कि जो सेंटेंस की संरचना होती है वो कैसे एक जैसे बने या जो जिसको हम हिंदी में अनुप्रास कहते हैं लिटरेशन वो अगर आस पास आते मुझे बहुत आनंद आता था उसको कि छत और छप्पर एक जैसी चीजें हैं अब दो छह बोलने में बड़ा मजा आता था ये बचपन में था जैसे जैसे जब मैं स्कूल में पहुंचा तो मेरा एक सौभाग्य था कि हमारे जमाने में एक नेशनल रूरल मेरिट स्कॉलरशिप का एक स्कीम चली थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की और उसमें गांव के जो बच्चे होते थे हर ब्लॉक से दो बच्चे चुने जाते थे और खास स्कूल में पढ़ना होता था उन्हें और 100 रुपये महीने की स्कॉलरशिप मिलती थी वो शायद मैं पढ़ने में ठीक ठाक था तो क्वालिफाई कर गया और 100 रुपये महीने की स्कॉलरशिप वाली स्कीम में मैं आ गया तो मुझे अपने गांव से काफ़ी दूर एक जगह है कुर्था वहां मुझे वो स्कूल सिलेक्टेड था वहां पढ़ने का मौका मिला वहां गया अब उस स्कूल की खासियत थी तो कैसे वातावरण आपको बनाता है बिल्कुल जब आप जो काम करते हैं वो काम आपको बनाता है आप जो कविता लिखते हैं वो कविता आपको बनाती है आप जो पेंटिंग करते हैं वो पेंटिंग आपको बनाती है आप अगर हत्या करते हैं और आपके हाथों पे मारा जाता है और आपको अफसोस नहीं होता है तो फिर आप हत्यारा बन जाते हैं अफसोस होता है तो आप वाल्मीकि बन जाते हैं तो ये जो यात्रा है वो ऐसी ही होती है तो जब वहां पहुंचा तो अजीब अद्भुत माहौल था वहां का अजीब क्या हॉस्टल में रहना था और लंबे लंबे यूकेलिप्टस के पेड़ पीछे खेत वातावरण बहुत अच्छा और खपरेल स्कूल और रहने का हॉस्टल सब कुछ बड़ा मजा आया था वहां पर रहने में और हुआ ये कि वहां पे पुस्तकालय बड़ा ही संपन्न था वेरी रिच लाइब्रेरी और हमारे टीचर्स जो थे वो 2-3 कविताएं लिखते थे उसमें एक जो हमारे टीचर थे वो कवि होने की कोशिश करने वाले टीचर जिन्होंने कुछ कविताएं लिखी थी उन्होंने कहा कि छात्रों को भी कुछ साहित्य समझना चाहिए और हर सप्ताह एक गोष्ठी बनने होने लगी हमारे यहाँ
और उस गोष्ठी में हर दिन किसी को कुछ सुनाना है। मेरा जो फोर्थ क्लास में जो मेरे अंदर कीड़ा था, वो कीड़ा धीरे धीरे प्रोलिफरेट करने लगा, बड़ा होने लगा और मल्टीप्लाई करने लगा कोरोना वायरस की तरह, और मैं ग्रेजुअली मेरा इन्फेक्शन बढ़ने लगा। तो उसी के साथ साथ हर सप्ताह कुछ लिखने के चक्कर में फिर उन्होंने उनसे गुरु से छंदों की शिक्षा मिली, छंद कैसे होते हैं, मात्राएं कैसे गिनी जाती हैं, व्याकरण संस्कृत भाषा में क्या और हिंदी में कैसे इस्तेमाल होता है। और स्कूल खत्म होते होते हिंदी के जो मेजर क्लासिक्स थे मैं पढ़ गया। पुस्तकालय में जब स्कूल छोड़ते हाथ में हालत ये थी कि जब मैं जाऊं तो लाइब्रेरियन कहते थे चाबी लो, ढूंढ लो कौन सी तुम्हारी नहीं पढ़ी हुई है। मेरा वो शौक हो गया था। और उसमें विशाल भारत पुरानी पत्रिका हुआ करती थी, उसके अंक जिसमें आलोचना हुआ करती थी, बाबू गुलाब राय संपादक हुआ करते थे उसके, तो वो चीजें भी स्कूल के जमाने में तो लगभग साहित्य की जो वैरायटी होती है जिसमें प्रिय प्रवास जैसे क्लासिक जो हरियौत की कृति और अज्ञेय की शेखर एक जीवनी, लेकिन केदारनाथ सिंह वाली पीढ़ी से परिचय वहां नहीं हुआ था। दिनकर जी अज्ञेय वाली पीढ़ी के आसपास आकर के स्थगित हो गया था मेरा, मेरी शिक्षा दीक्षा हो गई थी। और वही लेकर के तब तक कविताएं लिखने लग गया था, और तो पंक्तियां लिखता था, दिनकर बहुत प्रिय थे, कुछ ऐसी पंक्तियां लिखा करता था कि जागृति भेरी बजा रही है मुक्ति दिवस रे, स्वागत के स्वर किंतु कंठ से नहीं फूटते, है अपराध यहाँ सूरज को सूरज कहना और समय की वेगवती धारा में बहना, यहाँ चाहता जो भी तम प्राचीर भेदना, मिलता उसे कर्मों में जंजीरों का कहना। ये इमरजेंसी के समय लिखी थी 74 में। तो उस समय हुआ क्या कि 74 में आंदोलन शुरू हो गया था और हमारी राजनीतिक चेतना भी जागने लग गई थी। बिल्कुल सर। अब तो क्लासिक लिटरेचर, आंदोलन की चेतना और कॉलेज स्कूल में कुछ तरह तरह की किताबें पढ़ने की वजह से एक बहुत शानदार किस्म की पिटाई भी मेरी हुई थी, क्योंकि जब मैंने गुरुओं का विरोध किया था किसी मुद्दे पे और मेरे कमरे का रेड किया गया, वहां कुछ वहां कांति हुई किताब मिल गई जिसमें कुछ सारे रसीले वाक्य थे और उसके कि लड़का बर्बाद हो रहा है दूसरे को बर्बाद करेगा, मुझे पर्दे के 3 डंडे मेरी पीठ पे तोड़ दिए गए थे। तो वो शानदार पिटाई मैं कभी नहीं भूलता हूँ, उससे कुछ बिगड़ा नहीं मेरा। उस पिटाई ने मेरे साथ कुछ अच्छा नहीं किया, मैं उसी गति को प्राप्त हुआ जिस गति को प्राप्त होना था। हाँ, ये हुआ कि साइंस पढ़ रहा था और बायोलॉजी में था, तो जब साइंस कॉलेज में पटना आया तो मेरे सामने चुनौती थी कि मैं मेडिकल क्वालिफाई करूँ, और यहाँ आकर कविताएं लिखता था। और मेरी हालत थी कि स्कूल कॉलेज की मैगजीन में भी छपने को कोई ना छापे, मैं जहां जब एक बार आर्यावर्त में बहुत मुश्किल से कविता छपी थी, 2-3 बार रेडियो पे कविता पढ़ी थी, तो कोशिश करता था कि मैं लिखता हूँ जाऊं, लेकिन कोई नोटिस लेता नहीं था उस तरह से। कुछ बातें थी, पता नहीं क्या बात थी, शायद मैं जो कहना चाहता था नहीं कह पाता था, अब तो यही सोचता हूँ। उसके बाद मेडिकल कॉलेज में आया तो लगभग सब छूटा रहा। फिर मैं मेडिकल क्वालिफाई करने के बाद पूरी डॉक्टरी चलती रही, और मैं जब दिल्ली पहुंचा, क्योंकि बिहार में पैसे 400, 800, 500, 600 मिलते थे डॉक्टरों को पास करने के बाद इंटर्नशिप और हाउस जॉब में 800, ऐसे 400। जब मैं दिल्ली पहुंचा तो दिल्ली पहुंचा इसलिए ही कि वहां पे 4,000 के आसपास मिलते थे, तो मैं वहां हाउस जॉब करने के लिए गया, और वो एक टर्निंग पॉइंट था जो मैं सेक्रेटरी में गया। हुआ ये कि जब मुझे कई जगह इंटरव्यू देने के बाद नहीं हो रहा था, तो आरएमएल राम मनोहर मैया हॉस्पिटल में गया। मैंने जब इंटरव्यू दिया वहां हुआ क्या कि वो लोगों ने मेरी क्वालिफाई में कर गया, इंटरव्यू हो गया सही। फिर हुआ मेडिकल चेकअप में लिखा हुआ जो आई स्पेशलिस्ट था उसने कि कैन रिकॉग्नाइज प्राइमरी कलर्स, मुझे पाया कि मैं कलर ब्लाइंड हूँ, तो देखा कैन रिकॉग्नाइज प्राइमरी कलर्स फिट फॉर ब्रांचेस लाइक सेक्रेटरी एक्सेट्रा, देन आई वाज सेंट टू सेक्रेटरी डिपार्टमेंट टू डू हाउस जॉब। और वो मेरी सेक्रेटरी से मुलाकात थी। जिस दिन मैं मेडिकल इंट्रेंस का फॉर्म भर रहा था उस दिन एक हमारे सीनियर थे डॉक्टर तपन रॉय, मैंने पहली किताब उनको डेडिकेट की है, और दिल्ली से अलग होने के बाद मैं उनको ढूंढ नहीं पाया आज तक। अगर वो फेसबुक मुझे सुन रहे हो, मैं ढूंढ रहा हूँ उनको, अगर सुन रहे हो तो कहीं तो मुझे आपके द्वारा संपर्क करें। तो तपन रॉय बहुत अनोखे व्यक्ति थे और बहुत प्यार करते थे हम लोगों को, कार्डियोलॉजी में थे वो सीनियर रेजिडेंट। फॉर्म भरने के समय मेरा हाथ पकड़ा, कराटे के ब्लैक बेल्ट थे, उनके हाथ से छूटना मुश्किल था। वो कहा कि गिव सेक्रेटरी फर्स्ट चॉइस, हमने कहा पहला तो पीडियाट्रिक्स लिख दिया, मैंने कहा नहीं सेक्रेटरी दूसरा, और इस तरह मैं क्वालिफाई करके पीडियाट्रिक्स में नहीं गया, सेक्रेटरी में आ गया। और सेक्रेटरी में आने के बाद फिर लेकिन तब तक मेरा लिखना लगभग स्थगित रहा, मनमौजी चीजें लिखा करता था, कहीं छपती नहीं थी, भेजता नहीं था।
पूरी पूरा एक टर्निंग पॉइंट आया जब 2000 के आसपास, जब मैंने सरकारी नौकरी भी छोड़ दी, मैं प्राइवेट प्रैक्टिस में आ गया। और मुझे मेरे मित्र हैं कुमार मुकुल, वो कविताएं लिखते हैं, बड़े अच्छे हैं, युवा हैं, हमसे उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने कहा कि कुछ सुनाओ, किसी ने मित्र ने मिलवाया था, तो मैंने गजल सुनाई जो 18 साल की उम्र में लिखी थी। मैं दिल्ली पहली बार गया था एम्स का मेडिकल एंट्रेंस देने के लिए, उसमें तो क्वालिफाई नहीं किया, लेकिन एक गजल लिखी थी जो आज तक पॉपुलर बहुत है, जिसकी लाइन कुछ थी कि हर मजहब तंदूर छाप, हर नीयत खुद में खोई सी, खंजर जिसके हाथ लगा वो शख्स शिकारी दिल्ली में। 18 साल के इस लड़के ने दिल्ली में जाके ये देखा था, बाहर से चमकीले धुले सफेद राजपथ दिखते हैं, भीतर भीतर गंदे नालों की तैयारी दिल्ली में। ये 18 साल का बच्चा पहली बार जो दिल्ली गया तब वो लिख रहा है। अब मैं खुद देख सोचता हूँ कि मैं क्या सोचता था, और लेकिन तब भी मेरा लिखना स्थगित रहा। कुमार मुकुल ने कहा कि आप तो बहुत अच्छा लिखते हैं और लिख सकते हैं। उसके बाद वो रेगुलरली मिलने लगे। उसके बाद धीरे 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 वो फिर जो एक पत्थर दरवाजे पे पड़ा था, आगे अगर ये सवाल आएगा तो मैं वहां से आगे की यात्रा, जब आप मेरे लिटरेरी जो मैंने काम किया उस पर बात करेंगे तो मैं बताऊंगा कि वो जो पत्थर हटा, फिर लगा कि जैसे सब कुछ। इस बीच में हुआ ये कि मुझे उर्दू लिटरेचर में बहुत रुचि रही तो मैं पढ़ता रहा, संस्कृत साहित्य में भी थोड़ी रुचि रही तो मैं गुजरता रहा, उससे हिंदी साहित्य में भी अपने को अपडेट करता रहा। तो जब मैंने लिखना शुरू किया 45 के बाद, 45-50 के बीच में, तब मेरी यात्रा तो ठीक से मैंने 50 के आसपास लिखना शुरू किया है। तब तक लगभग जीवन को देख रहा था और जी रहा था और भोग रहा था, भोगना दोनों अर्थ में। हमारे यहाँ बिहार में भोगना कहते हैं मतलब आप सह रहे हो, बर्बाद हो रहे हो, तो दोनों अर्थ में जीवन की सारी मुश्किलें या दुख जो भी मिलते हैं सब झेलते झेलते एक मानसिक और भाषा के स्तर पे, टूल्स के स्तर पे तैयारी चली और फिर मैं पहुंचा इस मोड पे। तो ये मेरी बेसिक है, बाकी जब किताबों पे आएंगे तो बात करेंगे। बिल्कुल सर, सर बहुत इंटरेस्टिंग था ये पूरा डिस्क्रिप्शन। सर आपकी हिंदी को सुनकर, आपकी शैली, आप जैसे बोलते हैं, मुझे लगता है अगर हमने एक मिनट और भी इंग्लिश बोल के बर्बाद किया होता, इट वुड हैव बीन बहुत बड़ा इनजस्टिस होता इस पूरे शो के साथ। तो मुझे इसके लिए मैं अपने लिसनर्स से भी माफी मांगूंगी कि आपके जैसे हिंदी के विद्वान के साथ, मतलब जिसका की वीपन ही पूरी आर्टिलरी ही हिंदी है, वहां मैंने एक शब्द भी क्यों बोला इंग्लिश में। लेकिन उसमें से कुछ रत्न आप जैसे भी निकलते हैं। सर एक दो बातें बहुत अच्छी लगी मुझे, मतलब वैसे तो सब कुछ बहुत अच्छा था, लेकिन आपने स्कूल की बात करी कि अल्मा मेटर जो है वो बहुत ज्यादा किसी को ढालने में मदद करता है, और शायद वहीं से एक छोटी सी जिस मीटिंग की आपने बात की कि आप लोग मिलते थे, कुछ चर्चा होती थी, छोटी बातें, शायद वो एक उद्देश्य के साथ शुरू नहीं हुई थी, लेकिन आज देखिए इतने सारे सालों के बाद क्या देश को उस छोटी सी शुरू हुई मीटिंग से क्या मिला, देश को, हम जैसे लोगों को, रीडर्स को, इस जनरेशन को। सो थैंक यू वेरी मच सर, बहुत ही अच्छा लगा आपको सुनकर। वी कैन मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। सर हेल्थ और लिटरेचर, मतलब जो साइकियाट्री है और लिटरेचर, काफी कुछ तो इस सवाल के आपने एस्पेक्ट्स कवर किए डिस्कशन में पहले, लेकिन सर थोड़ा और एलैबोरेट करेंगे, बहुत अलग है, तो कैसे सामंजस्य बिठाया सर दोनों के बीच? क्योंकि जब जिस वक्त आप एक पेशेंट को देख रहे हैं, फिर रात को थक के घर जाना, एंड देन सिट एंड कॉन्सेंट्रेट ऑन राइटिंग समथिंग, और हमेशा एक इंस्पिरेशन ड्रॉ करना कि ठीक है अब इस चीज पे शायद मैं लिखूंगा या ये चीज लिखने लायक है, ये कैसे सब हो पाता है? एक लाइन याद आ रही है कि झाड़ू पोछा करता हूं मैं आदम के तहखानों में, झाड़ू पोछा करता हूं मैं आदम के तहखानों में, कुछ तन के कुछ मन के हैं, कुछ रूहों के तहखाने हैं। तो मेरे काम में कोई फर्क ही नहीं है श्रुति, मैं तो झाड़ू पोछा करता हूं। जब मैंने MBBS पास किया तो आदमी के शरीर के तहखानों में झाड़ू पोछा करता था, जब मैंने सेक्रेटरी में MD किया तो मन के तहखानों में झाड़ू पोछा करता हूं, और जब मैं कविताएं लिखता हूं, मूलत कविताएं ही लिखता हूं, गद्य भी लिखता हूं, क्योंकि कहा गया है गद्य कवियों के लिए निकष है, उस निकष पे अगर आप नहीं पहुंचते हैं तो शायद
उचित नहीं है ये आज के जमाने में खासतौर से। तो ये जो झाड़ू पोछा का काम है ये तो लगातार चल रहा है और मेरे लिए कोई अंतर नहीं है, कभी अंतर महसूस नहीं हुआ। जब कोई भी, क्योंकि कोई भी आप डॉक्टर आप हैं और आपके पास कोई मरीज आता है तो वो एक शरीर नहीं आता है, वो एक बेटा आता है, एक माँ आती है, जिसके पास एक घर होता है, जिसके अपने अभाव होते हैं, दुख होते हैं, जिसका अपना एक समाज होता है, जिसका अपना लालन पालन होता है, जिसका एक कल्चरल बैकग्राउंड होता है, और जिसकी एक कल्चरल बैकग्राउंड से भी और अगर बड़ा कहें तो एक परंपरा से आता है। इसलिए जब आरा से मरीज आके कहता है कि क्या तकलीफ है, रघुआ बुझी हम ना कहे बिल्कुल से कोई मरीज आए तो की दिक्कत है, ये की कहिए। इस दोनों कहने में जो अंतर है, इन दोनों वाक्यों से जो जो सूचनाएं मिलती हैं वो बहुत बड़ी सूचना होती है, उसके बोलने के टोन से, उसके बात करने से। मैंने दिल्ली में काम किया, पंजाबी लोग भी जैसे बात करते हैं उनका एक अपना अंदाज है, बहुत अलग अंदाज। हरियाणा वाले लोग एकदम अलग अंदाज है। हम लोग अपने यहाँ जिन शब्दों को बोलने में ही चकते हैं, हरियाणा की स्त्रियां बहुत धड़ल्ले से बोलती हैं, हमारे यहाँ की स्त्रियां शर्माते शर्माते 15 मिनट के बाद बोलेंगे किसी खास शब्द को, हरियाणा की स्त्रियां धड़ल्ले से बोल के चले जाएंगी। तो मैं ये मैं कहता हूँ कि मेडिकल साइंस के लिए, मेडिकल डॉक्टर्स के लिए मैं हमेशा इस बात की वकालत करता रहा हूँ, मेरी बात को सुनता नहीं है। मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया की मीटिंग्स में कई बार जब मैं इंडियन जनरल इंडियन साइकियाट्रिक सोसाइटी का नेशनल जनरल सेक्रेटरी हुआ करता था तो जाने का मौका मिला था, मैंने वहाँ भी बात कही थी, यार ह्यूमैनिटीज को एक पार्ट अगर मेडिकल करिकुलम में नहीं बनाएंगे तो आप अच्छे डॉक्टर नहीं बनाएंगे, और उनके टेस्ट में उनके इंटरव्यू का एक कंपोनेंट रखिए ताकि उनको जज किया जा सके कि उनमें वो कैसे मनुष्य हैं और उनमें वो कंपोनेंट्स हैं कि नहीं जो डॉक्टर के लिए चाहिए। अगर यूके की इस बात करें तो यूके में ये कंपोनेंट है, हमारे यहाँ नहीं है। तो मेरा ये मानना है कि वो मेडिकल, वो जो ह्यूमैनिटीज का कंपोनेंट है वो हर किसी में होना चाहिए, अगर वो है तो डॉक्टर ठीक से डॉक्टरिंग कर पाएगा। सर्जन के लिए बात थोड़ी सी अलग है, सर्जन के बारे में जो थ्योरीज हैं कि अगर वो हालांकि सर्जन मारेंगे इस बात पे मुझे कि अच्छा हुआ तुम सर्जन बन गए तो किसी का मर्डर कर देते, एक किलिंग इंस्टिंक्ट होता है तभी वो आराम से काट पाते, मैं सर्जन नहीं बन सकता। तो मेरा ये कहना है कि दोनों में कोई अंतर नहीं है, लिटरेचर हो या मेडिकल साइंस, मनुष्य से ही उसका संबंध है और दोनों मनुष्य के भले के लिए, मनुष्य को दोनों समझने की कोशिश करते हैं और दोनों मनुष्य के लिए कुछ करने की कोशिश करते हैं, इसलिए दोनों में कोई अंतर गजलों में, हाँ गजलों में नुस्खों की नियत, नुस्खों में गजलों का नियत, ये मेरी प्रिंसिपल है। जब मैं गजलें कहता हूँ, मैं बहुत कुछ लिखता हूँ आगे बात करेंगे, लेकिन मैं शेर अभी याद आ रहे हैं कि गजलों जो भी गजलों में नुस्खों की नियत, आप कुछ भी लिखते हैं उस पर एक प्रिस्क्रिप्शन होता है। आप ऐसे समझिए इसको कि कविता कहाँ से आती है, चेतन से आती है, मनुष्य के अनकॉन्शियस से आती है कविता, अगर वो कविता है तो कविता तीन दरीकों से आ सकती है। आप बहुत ही प्लान तरीके से कॉन्शियसली लिख सकते हैं, नारे बना सकते हैं, आप सूचनाएं जो आपके भीतर इकट्ठा हैं, इंफॉर्मेशन हैं, वो जो मेमोरीज आपके भीतर हैं जिसको सेमेंटिक मेमोरी कहते हैं, उससे आप कविताएं लिख सकते हैं, और आप कविताएं लिख सकते हैं अपने अनकॉन्शियस से, वहाँ ऑटोबायोग्राफिकल मेमोरी होती है, वहाँ आपके जीवन के सुख दुख, परंपरा के सुख दुख सब अलग अलग जेनेटिक कोड्स के रूप में मौजूद है, वहाँ से लिख सकते हैं, तीनों से आप लिख सकते हैं। डिपेंड ये करता है कि आप लिख कहाँ से रहे हैं, नारा बनाएंगे तो आप सड़क पे लड़ेंगे, अगर आप सेमेंटिक मेमोरी से लिखेंगे यानी आप चेतन से लिखेंगे तो फिर आप ज्ञान की चीजें लिखेंगे, और थोड़ा भीतर उसका संवाद होता है वो लोगों से, लोगों तब क्या है कि दिल से दिल तक होता है, हर आदमी का आप चेतन एक जैसा होता है, और इसीलिए कहा जाता है कविता तब पूरी होती है जब दोनों पढ़ते, जब कवि लिख दे और पाठक पढ़ो, दोनों जब लिखना और पढ़ना दोनों काम पूरा हुआ तब कविता पूरी होती है। इसलिए मैं जब कविता लिखता हूँ या कोई भी कवि ऑटोबायोग्राफिकल मेमोरी से कविता लिख रहा है वो आधी पूरा होती है, कविता पूरी होती है तब जब पाठक का अवचेतन उसको ग्रहण कर
बोलता तो उसके लिखी जा रही है मेरे लिए भाई। इसलिए मेरा मानना है कि दोनों में कोई अंतर नहीं है। और सेक्रेटरी में तो खास तौर से आपने जो कहा कैसे डिटैच होता है लिखने का, और ऐसा है कि मैंने कह रहा था कि मेरी 40-45 की उम्र तक तो मैंने लिखा नहीं कुछ खास। दिमाग तो ट्रेन हो रहा था, ट्रेनिंग तो चल रही थी, लेकिन कुछ मोमेंट्स लाइफ में ऐसे आए जिसने मुझे इस लाइफ बनाया कि मैं खुल के लिखने लगा और मेरे अंदर एक फ्लो आना शुरू हुआ और चीजें कविता की तरह दिखने लगी, चाहे वो सामने बैठा मनुष्य हो या गिरता हुआ पत्थर हो या सड़क पे भागता हुआ कुत्ता हो। उसमें क्या पोएटिक मोमेंट्स हैं, क्या पोएटिक डिस्कोर्स है, क्या पोएटिक इंडिकेशंस हैं, क्या उर्दू में कहते हैं रम्स और इशारा, तो क्या उसके संकेत हैं, क्या उसके इशारे हैं, ये सारी चीजें दिखने लगती हैं। तो ये ट्रेनिंग तो चल रही थी। अब ये है कि लिखने का काम मेरे लिए बहुत ही वो ऑटोमेटिक जैसा हो गया है, ऑटोमेटिक जैसे होता है चीजें होता है, आर्टिजियन वेल की तरह है, जब पानी भर जाए जमीन फोड़ के बाहर आ जाएगा। मेरे लिए लगभग लिखने की प्रक्रिया ऐसी ही हो गई है। सर बहुत अच्छा एक समानांतर जो आपने बताया, तो पैरेलल जो आपने ड्रॉ किया साइकियाट्री और कविता के बीच, सर एक आपके जैसा विद्वान ही कर सकता है। और दूसरी चीज आपने जो सर एक बात कही कि भाषा अलग अलग होती है, जैसे हरियाणवी पंजाबी सबकी भाषा अलग अलग है, और सर इंडिया की तो ये बहुत खासियत है, यही तो हमारे बारे में एक अलग चीज है जो हमें यूनिटी इन डाइवर्सिटी के बारे में हम बात करते हैं इंडिया में। और एक हमारे एक इवेंट लिसनर ने भी कहा है कि हर व्यक्ति अपनी मातृभाषा में ही अपने दुख को व्यक्त कर सकता है, और जब दुख मानसिक हो तब तो मुझे लगता है शायद कि जितनी ज्यादा वो अपनी भाषा के करीब होगा वो आपको एक डॉक्टर की तरह भी सबसे अच्छे से तभी एक्सप्लेन कर पाएगा जब वो अपने दिल की बात को भाषा के साथ जोड़ पा रहा है। तो सर थैंक यू वेरी मच, बहुत ही इनलाइटनिंग था। बच्चन और फिराक अंग्रेजी पढ़ाते थे और फिराक उर्दू में लिखते थे और बच्चन हिंदी में लिखते थे, बच्चन अंग्रेजी में कविता नहीं लिखते थे। कोई भी बड़ा राइटर, बड़ा से बड़ा राइटर कविताएं अपनी मातृभाषा में लिखता है, आलोचना किसी भाषा में लिखे। जो उनकी डिग्री है अंडर ग्रेजुएशन, और ही वाज एक्चुअली बेसिकली इंग्लिश में ही लिखते थे, लेकिन जब उन्होंने कविताएं लिखी, पढ़ाई लिखा इंग्लिश में की, लेकिन जब कविताएं लिखी तो ऐसी हिंदी में कविताएं लिखी कि शायद मुश्किल लगता है सोचने में। ओह अच्छा, हरिवंश राय जी की बात कर रहे थे। अपनी तरह से वो अंग्रेजी भाषा के अधिकारी विद्वान थे, इसमें कोई शक नहीं है। फिराक साहब तो कहते ही थे कि ढाई लोग अंग्रेजी जानते हैं, मैं जानता हूँ, जवाहरलाल जानता है, और आधा किसी को बोलते थे। ऐसे ऐसे लोग थे ही, शायद आधा हरिवंश राय बच्चन को बोलते होंगे क्योंकि वो मानते थे कि उनसे ज्यादा कोई जानता नहीं, वो थोड़ा उस टेम्परामेंट के थे फिराक साहब। रेखता से आपका एसोसिएशन रहा, रेखता से सिंस, और रेखता जो सर उर्दू फेस्टिवल होता है कभी वहां पार्टिसिपेट किया। आप क्या आवाज भेज रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा कि आपकी आवाज थोड़ा इको हो रही है, फोन तो नहीं ऑन है। एक मिनट, हेडफोन अगर आपने लाइव अपने घर से किया है तो उसके इंस्ट्रूमेंट को दूर कर दीजिए, शायद उससे इको होता है कई बार। इज इट बेटर नाउ? हां बेटर, मच बेटर। ओके सर, आई विल बी यूजिंग, मैं हेडफोन ही यूज करती हूँ जी। सर रेखता के बारे में, दिल्ली में कुछ समय मैंने भी बिताया है, तो सिंस थोड़ा सा लगाव था गजलों से या कविताओं से, तो ऐसे ही मतलब एक स्टूडेंट ग्रुप में रेखता में जाना हो जाता था, तो आपका कोई जुड़ाव रहा रेखता से, जो जश्न रेखता होता है? वो चक्कर ये है कि आप दिल्ली में है कि पटना में, से बहुत फर्क पड़ता है। क्रिएटिविटी के बारे में जो एक जो थ्योरीज हैं उसमें एक बहुत इम्पोर्टेंट थ्योरी है कि आप किस प्लेस पे हैं वो आपको ग्रो करने में या आपके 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 रिकग्निशन में उस बात का बड़ा रोल होता है। जैसे रेनेसा जब हुआ था तो फ्लोरेंस में सब कुछ था, हाँ, लियोनार्डो दा विंची हो या माइकल एंजेलो हो या और भी सारे लोग, बहुत सारे पेंटर्स, तो वो सब वहाँ पेंटर और स्कल्प्टर्स
भरे पड़े सारे लोग वहां हुआ करते थे और एक पूरा का पूरा माहौल होता है, क्योंकि वहां पे असल में क्रिएटिविटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। सरस्वती उपनिषद में एक आता है जिसमें वो आता है श्लोक, उसका अंश का हिंदी में कह रहा हूं कि मन में शांति, वातावरण में शांति, मन पर काम करने वाली शक्तियों में शांति, तभी सरस्वती उत्पन्न होती है। तो फ्लोरेंस को ही हाल, मन में शांति, वातावरण में शांति, और इसके लिए थोड़ी आर्थिक संपन्नता, थोड़ा पेट्रोनस, थोड़ा एक वातावरण जिसमें, क्योंकि कोई भी क्रिएटिव प्रोडक्ट चाहे वो आर्ट हो, लिटरेचर हो, म्यूजिक हो, कुछ भी, वो जब तक अपने उस फील्ड के जो कुछ भी जो महान लोग हैं, बड़े लोग हैं, वो जब तक उसको जज करके उसका एक प्लेस नहीं बताते हैं, वो चीजें एक्सेप्ट उस तरह से नहीं होती। तो ये बात, जैसे फ्लोरेंस का जो हाल था रेनेसा के टाइम में, कुछ साल कभी इलाहाबाद का था हिंदी के लिटरेचर में, और कभी दिल्ली उस रूप में, काफी पिछले दिल्ली का दखल काफी दिनों से मजबूत चला आ रहा है कि अगर आप दिल्ली में हैं तो वहां की वहां जो रेण का पेड़ होता है ना, वो भी अब पीपल की भाषा में बात कर सकता है कि मैं पीपल हूँ या मैं बरगद हूँ। ये अब दिल्ली वालों को साथ बुरी लगेगी, लेकिन बात सच है, एक से एक वो, लेकिन लेकिन कई बार, लेकिन बाकी लोग जो बाकी दिल्ली से बाहर या कहीं पेरिफेरी में, वो शांतिपूर्वक अपना काम करते हैं, धीरे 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 उनके काम की पहचान तब होती है जब उनके लिए बहुत आवश्यक हो जाता है। बिल्कुल सही सर। और लेकिन लिखने वाले को इसकी परवाह कहाँ होती है, स्वांतः सुखाय रघुनाथ गाथा, तो तुलसी ने भी जो किया था, गालिब ने भी वही किया था, गालिब लिखते रहे लिखते रहे, गालिब कोई प्रिंटिंग प्रेस नहीं चलाते थे, गालिब कागज पर लिख दिया करते थे बस, बिल्कुल वही करते हैं, कागज पर लिख दिया करते हैं, बाकी रिकग्निशन या नहीं रिकग्निशन तो आने वाली पीढ़ियों के हाथ में है। हमारे समय के लोग हमको कितना पढ़ते हैं ये महत्वपूर्ण नहीं है, हमारे आने वाली पीढ़ियां हमको कितना पढ़ती है, चीजें बच, ये बात है। तो रिक्शा में दिल्ली में होता, जरूर जाना होता, हालांकि रिक्शा चलाने वाले जो उसके मुखिया हैं, जो मालिक हैं, और उनके एक दोस्त हैं जो अमेरिका में रहते हैं, और वो मेरे अच्छे दोस्त हैं, कई बार बोलते हैं कि यार वहां चलना चाहिए, कभी हम लोग साथ चलेंगे, हमने कहा चलेंगे, अभी जाते शायद इन कोरोना हो गया तो छूट गया। जी सर बिल्कुल, और सर ये बात बहुत सही है कि बहुत सारे ऐसे अच्छे लेखक हुए हैं, पोएट्स हुए हैं, जिनको इस जनरेशन जब उन्होंने लिखा तब शायद उतनी रिकग्निशन नहीं मिली, बट लेटर ऑन उनको बहुत ज़्यादा पहचान, रिकग्निशन, अप्रिशिएशन सब मिला। लेकिन सर आपकी लिखी हुई चीज़ों के लिए तो अच्छी बात है कि सब कुछ इस जनरेशन में हम देख पा रहे हैं, आपसे बात कर पा रहे हैं, इससे अधिक सौभाग्य की बात क्या होगी। थैंक यू वेरी मच सर, बिल्कुल सर, हमारा सौभाग्य है सर ये। थैंक यू सर। सर अब सब्जेक्ट मैटर की ओर थोड़ा आते हैं। हमने देखा कि कोरोना के समय में काफी लोग जूझ रहे हैं मेंटल हेल्थ इश्यूज से। इंडिया में सर क्या परसेप्शन है मेंटल हेल्थ को लेकर, आपके एक्सपीरियंस से लोगों का क्या परसेप्शन है इन जनरल इंडिया में? अगर हम इसको दो पार्ट में बांट के देखें कि अगर हम उस इंडिया की बात करते हैं, उस भारत की बात करते हैं जब हम में से कोई नहीं था, मतलब वो बहुत पुराने भारत की बात करते हैं, तो मन एक बहुत महत्वपूर्ण विषय रहा है हमारे देश के दार्शनिकों का। क्या है कि मनोचिकित्सा के विकास के पहले, या विज्ञान के विकास के पहले फॉर दैट मैटर, विज्ञान के विकास के पहले हर चीज एक फिलॉसफी होती है, एक पोएट्री होती है, बस दर्शन और कविता से ही सभ्यता की पूरी शुरुआत होती है। केवल उसको ट्रांसलेट अगर कर दिया गया उस लैंग्वेज में जिसे साइंस कहते हैं जी, तो साइंटिफिक चीज हो गई। आपने ट्रांसलेट नहीं किया तो चीजें दर्शन के स्तर पर रह जाती है। किसी भी चीज, आप किसी भी चीज को उठा के देख लीजिए, किसी भी, अगर उदाहरण देने में तो मेरा ख्याल है एक घंटा उदाहरण दिए जा सकते हैं इसके पक्ष में, लेकिन लेकिन मैं मूल बात कहता हूं कि वो शुरू में सारी चीजें दर्शन के स्तर पे होती है। भारत में मनोचिकित्सा अलग से विषय तो दुनिया में कहीं नहीं रही, तो ये विषय तो बहुत बाद की चीज है, बाद में चीजें हुई, पहले तो ये सब्जेक्ट ही नहीं हुआ करता था मन का विज्ञान, चिकित्सा विज्ञान अवश्य रहा, क्योंकि शरीर आदमी बीमार पड़ता था शुरू से ही, तो उसको चिकित्सा की आवश्यकता पड़ती थी, और जड़ी बूटियों के पास गया, साफ पानी के पास गया, या फिर मरहम पट्टी, या फिर कैसे उसके बहते हुए खून को बांधा जाए उसकी टेक्निक पे गया,
ये सारी कहानियां बहुत पुरानी है, लेकिन मन का जो मामला है, मानसिक परेशानियां हैं, अगर हम मन की बात करते हैं तो ब्रेन के बगैर आप मन की कल्पना नहीं कर सकते हैं। ब्रेन है तभी माइंड है, ब्रेन का फंक्शन है, लेकिन ब्रेन का फंक्शन भर माइंड नहीं है। ब्रेन का फंक्शन तो सांस रेगुलेट करना और दिल की धड़कन रेगुलेट करना भी है, लेकिन तो माइंड में क्या है? माइंड में यूं है कि आप ऐसे समझिए इसको कि 70,000 साल पहले जब कॉग्निटिव रिवोल्यूशन हुआ, यानी होमो सेपियंस ने जब सोचना शुरू किया, कोई डेट तो नहीं डिसाइड किया जा सकता लेकिन एक अनुमान था, तो उस समय उसके अंदर कॉग्निटिव रिवोल्यूशन हुआ और वो इमेजिनेशन का कंपोनेंट आया, तो उसने बहुत सारी इमेजिनेशंस की। अब उसके सामने दो तरह की रियलिटी थी, एक रियलिटी थी जिसको वो छू सकता था, देख सकता था, परख सकता था, खा सकता था, दूसरी रियलिटी ऐसी थी जिसको वो कल्पना कर सकता था, जैसे ईश्वर, जैसे भूत। मैं उदाहरण से बहुत सिंपल उदाहरण दे रहा हूँ, तो ऐसी जो रियलिटीज थी इन, उसके बाद इन रियलिटीज ने उसको गढ़ना शुरू किया, तो जो इमेजिन रियलिटी है उसने ब्रेन के बायोलॉजिकल फंक्शंस में इंटरफेयर करना शुरू किया और उसके बाद उसका माइंड बनना शुरू हुआ। तो इसलिए माइंड जो है वो ब्रेन का बायोलॉजिकल फंक्शन बस नहीं है, वो उसके उसके ब्रेन के जो का जो इमेजिनेटिव फंक्शन है, जो इमेजिन रियलिटी है, उसके इंटरफेरेंस से ज्यादा बना है। आप सरल भाषा में समझिए कि अगर आप जो कल्चर है, जो आदमी का माइंड है, वो आदमी के भीतर कल्चर है, और जो कल्चर है वो पूरी सभ्यता का माइंड है, दोनों में इतना गहरा रिश्ता है। ये एक आत्मा और परमात्मा की तरह, ये एक लोटा जल है समुद्र का और पूरा समुद्र है, बस इतना ही अंतर है। तो इस देश के लोगों ने इस अर्थ में तो देखा और इस अर्थ में मन को समझने की कोशिश की, गीता की तरह के टेक्स्ट हमारे सामने, जिसमें कि जो आज कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी के सारे सिद्धांत उसके अंदर मिल जाते हैं। गीता के पन्नों से अगर आप गुजरते हैं तो महाभारत के पात्रों से गुजरते हैं, और मैं तो ये कहूंगा कि महाभारत और शेक्सपियर को अगर सामने रख लिया जाए तो पूरी की पूरी साइकोपैथोलॉजी उसमें आ जाती है, सारे मेंटल इलनेसेस और सारे जो डिफरेंट कॉम्बिनेशन परम्यूटेशन हो सकते हैं दोनों मिला दो तो सब आ जाएगा उसमें, जो कुछ भी कल्चर है मनुष्य के जीवन में हो सकता है। तो ये सारा काम तो हो ही रहा था और मनुष्य को समझने की कोशिश भी हो रही थी, और ये सारा काम जो सब करते थे वो सब दार्शनिक लोग होते थे, विद्वान लोग होते थे, समझदार लोग होते थे। और वैसे भी हम भी क्या है, कुछ चीजें सिखा दी गई हैं, उसको थोड़ा अनुभव किया फिर उसका इस्तेमाल करते हैं। तो दुनिया का पहला मैकेनिक कोई ITI में पढ़ने तो नहीं गया होगा ना, वो तो ऐसे ही बना होगा। बिल्कुल, इसी तरीके से मन को समझने की कोशिश अपने देश में बहुत हो रही थी, लेकिन मन को रोग समझने की कोशिशें नहीं थी उस तरह से। समय के साथ बदलते बदलते लोग महसूस करने लगे कि जो उदास है, ये सवाल आया है अभी, झलका है सामने, ये सवाल आपका भी है, ये सवाल आगे आएगा, जिन्होंने किया है मैं उनको कहूंगा, तो मैं इस पे आना चाहूंगा। मैं कहूंगा कि ये जो समय जब बदला, समय बदलने के बाद हमारा देश में जो परसेप्शन है वो टाइम के हिसाब से बदलता चला गया, हर काल में बदलता चला गया। और हम जिस काल में हैं अभी, या मैं जब से आया मनोचिकित्सा के क्षेत्र में, मैं ये महसूस कर रहा हूं कि मन के रोगों को समझने की क्षमता तो लोगों में थी, और जिसको कहते हैं स्टिग्मा, कलंक लग जाएगा कि दिमाग खराब है, ये भी था, लेकिन ये ज्यादा पढ़े लिखे लोगों में ज्यादा था। अनपढ़ लोगों में तो मैं कहूंगा कि उस तरह से पहले भी नहीं था, जब मैंने काम करना शुरू किया था 80 के दशक में, वहां तब भी पागल हो गया था, ठीक हो गया, ब्याह कर दिए, ठीक है, बच्चा हुआ, फिर पगला गई, इलाज कर दिए, फिर ठीक है, मजदूर को इस बात से मतलब था नहीं, कभी कभी पगला जाता है, डॉक्टर कुछ कर दीजिए, तो ये एटीट्यूड हुआ करता था पहले। लेकिन सभ्यता के विकास ने, चीजों की जानकारी ने चीजों को बदल दिया है। अब मेंटल हेल्थ एक इंपॉर्टेंट मुद्दा होता जगह होता गया धीरे धीरे, और मैं तो ये महसूस करता हूं कि गांव में भी अभी यह खबर चली गई है कि वह दर्द, वह बुखार जो दिखाई नहीं पड़ता है, भितरिया बुखार, उसका इलाज माथा करता है। मेरे पास बहुत सारे लोग आते हैं कि डॉक्टर साहब जिस बुखार ऐसे लगित रही है, फला डॉक्टर के देख लिए, फला डॉक्टर के देख लिए, तो लेकिन कहलिए कि नहीं बुखार तो नहीं है, हमारा तो बुखार है, तो तब मथे में बुखार है,
फिर आ जाएगा मेरा। तो ये पूरे के पूरे समाज में अब ये चेतना फैल गई है, बहुत सारी अनपढ़ को आप कह सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि जो अनपढ़ है वो समझदार नहीं होते, तो ऐसे सारे लोग सब लोग अब आते हैं दिखाने के लिए मेंटल हेल्थ को लेकर के, उसकी इंपॉर्टेंस पे बात यकीनन करना लोगों ने छोड़ दिया था, यकीनन करना छोड़ दिया था। और ये एक अलग प्रश्न बनेगा इस तरह से, इस पर अगर हम बात करें तो लंबी बात होगी कि मेंटल हेल्थ का इंपॉर्टेंस वर्सेस फिजिकल हेल्थ का इंपॉर्टेंस, क्योंकि हम लोग को उसी भाषा में बात ही सिखाई गई पूरे समाज में, डॉक्टर उसी भाषा में बात करते थे, मेडिकल साइंस उसी भाषा में बात करते थे, और मेडिकल कॉलेज में भी साइकेट्री की कोई खास अहमियत नहीं थी, वो भी उसी तरह की बात कर, कुछ नहीं है इसको, कुछ नहीं है यानी मेंटल इलनेस है, जाओ साइकेट्रिक क्लिनिक पे जाओ, यानी अगर कोई मेंटल इलनेस है तो कुछ नहीं है। ये इस कलंक के साथ, इस कलंक ये वाली लात मरीज की पीठ पे मारी जाती थी मेडिकल कॉलेज में भी, जाओ साइकेट्रिक में तुमको कुछ नहीं है, जो कुछ नहीं है ना इसने बड़ा अहित किया है, और ये गांव तक संदेश गया, फला डॉक्टर का उसको कुछ नहीं है, माता के डॉक्टर को दिखाओ, और इस कुछ नहीं है, तो ये एक एटीट्यूड बहुत रहा है काफी सालों में। समय के साथ चीजें बदली हैं, और आप लोग चूंकि क्या है कि कोशिशें हो रही है, समाज में लोग कोशिश भी कर रहे हैं, तो जहां थोड़ा थोड़ी थोड़ी रोशनी पहुंची है वहां तक तो बातें पहुंच गई हैं। बिल्कुल सही सर, इस के बारे में एक ऑब्जर्वेशन है मेरा भी छोटा सा सर, फैमिली में भी अपने आसपास में काफी क्लोज लोगों में से कुछ लोगों को देखा है जिन्होंने जो एक बिल्कुल हेल्दी लाइफ जी सकते होते, लेकिन सिंस उन्होंने उस जो एक मानसिक कोई छोटी सी साइकोलॉजिकल इशू को रिजॉल्व नहीं किया सही टाइम पर, क्योंकि अवेयरनेस नहीं थी बहुत ज्यादा, लोग ये सोचते थे कि प्रॉब्लम तो है पर शायद इसका कोई सॉल्यूशन ही नहीं है, तो उस वजह से लोगों की पूरी जिंदगियां मतलब स्टेक पे हो गई, और सिर्फ अगर एक सही मार्गदर्शन उस वक्त मिल जाता या एक सही डायरेक्शन मिल जाता तो वो शायद एक नॉर्मल जिंदगी जी रहे होते। तो ये बहुत छोटी सी बात, हस्बैंड को बीवी पे शक हो गया कि इसका किसी और से संबंध है, और इस बात पे पूरे परिवार में मर्डर से लेकर आत्महत्या तक क्या क्या नहीं, लिटरेचर से साहित्य की बात करते हैं, हरिमोहन झा की एक बड़ी अच्छी कहानी है जिसमें एक पत्र है जिसको वो उनकी कहानियों के संग्रह में है, उसको पत्र को बीच से फाड़ के फेंक दिया गया है, आधा पत्र पति पढ़ता है, उसको लगता है कि मेरी पत्नी का कैरेक्टर खराब है, फिर दोनों हिस्सों को जोड़ देने के बाद वो एक अलग संदेश देने वाला पत्र है, और किस महीने से हरिमोहन झा जी ने क्राफ्ट किया है उसको, और वो समझ सकते हैं कि वो एक लिंग्विस्टिक मेटाफर है सोशल अंडरस्टैंडिंग का, वो अद्भुत अद्भुत कहानी, फाड़ देने के बाद जितनी चीजें बची वो एक मुकम्मल वाक्य बनता है सब कुछ कहने वाला, और वहां एग्जैक्टली वही है कि वो एक क्या, वो बहुत अच्छी बात कहते हैं कि वो नरेशन जो है कि उनका कैरेक्टर ठीक नहीं है वो पति का नरेशन है, वो आधा नरेशन है, पूरा नरेशन नहीं है, दोनों को मिलाएंगे तब पूरा नरेशन बनेगा। और कई बार चूंकि एक मेंटल इलनेस भी है जिसमें डिल्यूजन इस तरह के होते हैं, डिल्यूजन ऑफ इनफिडेलिटी, तो एक छोटी सी गोली के सहारे दाम्पत्य संवर जाता है, बच्चों का जीवन संवर जाता है, आदमी नौकरी करता रह जाता है, हत्या नहीं होती, आत्महत्या नहीं होती, तो बिल्कुल सही बोल रहे हैं, इंटरवेंशन बहुत इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल सर। सर और एक दो दोस्त हैं मेरे जो ये काउंसलिंग करते हैं, साइकोलॉजिकल काउंसलिंग, उनसे बात करके यही समझ में आया कि जब एक पेशेंट आता है एक साइकेट्रिस्ट के पास तो एक्चुअली उसके साइड ऑफ स्टोरी सुनी जा रही है जो किसी और ने नहीं सुनी, बाकी लोगों ने समाज की स्टोरी सुनी या परिवार वालों की सुनी या एक्स वाई जेड जिसकी भी सुनी, लेकिन उस इंसान की स्टोरी सुनने वाला सिर्फ एक वो मनोचिकित्सक ही होता है और तभी मदद मिलती है। सर दोस्तों ने बताया है ऐसा जिन्होंने पढ़ी है साइकियाट्री पढ़ी है। लेकिन ये भी याद अधूरी ही बात है, मैं ये कहूंगा कि कोई भी कहानी मुकम्मल तब होती है जब आप टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट दोनों को देखते हैं। पेशेंट को अगर टेक्स्ट समझें तो उसका जो कॉन्टेक्स्ट है वो भी महत्वपूर्ण है, यानी वो नरेशन, कई बार मरीज आके बोलता है डॉक्टर साहब मन बहुत उदास है, जीने का मन नहीं करता, आत्महत्या करने का मन करता है वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है, लेकिन और वो बहुत अच्छे से एक्टिंग करके चला जाएगा और दवा दिखा के जाएगा डिप्रेशन की, वो अगर दवाई खाने के बाद घर में जाने को उसकी उत्तेजना और बढ़ जाती है, लेकिन अगले दिन चार दिन बांध के डॉक्टर साहब पकड़ के लाएंगे, पांच लोग आएंगे, डॉक्टर साहब तो पिछले एक साल से जीना हराम करके रखा है, ये रोज गांजा पीता है, फलाना को मारता है, ठिकाना को मारता है, ये करता है, वो करता है, वो करता है, आप लाख कोशिश कर ले, आप क्लिनिक में अगर बिजी क्लिनिक है तो और भी मुश्किल होती है कई बार, कि सिर्फ पेशेंट के दर्शन पे जाते हैं तो कई बार गलती होती है,
मैं इसलिए इम्पोर्टेंट है कि फैमिली मेंबर्स की भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी मेंटल हेल्थ एक्ट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जो नया आया है 17 में, उसमें मरीज की बात के का बहुत वैल्यू दे दिया गया है जी। असल में साइकियाट्री में दो तरह के मरीजों में डिवाइड है, न्यूरोसिस और साइकोसिस। न्यूरोसिस यानी मरीज का इनसाइट बचा रहता है, उसे ये बात समझ में आती है कि मुझे क्या हुआ है और मुझे कौन सी बीमारी है और मैं क्या महसूस करता हूँ, दुनिया में मेरी क्या स्थिति है, मेरे सारे संबंध कैसे हैं, उस सारी चीजों को समझता है। लेकिन साइकोसिस में इनसाइट खत्म हो जाता है, रियलिटी से कॉन्टैक्ट टूट जाता है। तो अगर साइकोसिस है, वहां पे हम सिर्फ मरीज के भरोसे, उसके टेक्स्ट के भरोसे सब चीज नहीं छोड़ सकते हैं। मानवाधिकार की बात उस एक्ट में बहुत है, लेकिन मानवाधिकार के साथ साथ बाकियों के मानवाधिकार है। मरीज का मानवाधिकार है कि हम इलाज कराएं या ना कराएं, तो बाकी लोगों का भी अधिकार है कि हम पीटें कि ना पीटें, या बर्तनों का भी अधिकार है कि बर्तन के मैं थोड़ा जाऊं या मैं फेंका जाऊं, या किसी के मुंह पर फेंका जाऊं कि नहीं फेंका जाऊं, वो अधिकार बाकियों के भी है। तो इंपॉर्टेंट ये है कि अधिकार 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 की बात करते करते हम इस पक्ष में चले आते हैं जरूर, लेकिन परिवार की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। आत्मीय लोगों की, खासतौर से जो बहुत निकट के लोग हैं, उनकी सूचनाएं तो हमें क्या होता है ना कि वो कॉमन फैक्टर निकालना होता है। मरीज को भी सुनो, परिवार को भी सुनो, और तब समझने की कोशिश करो, फिर जो अपना बाकी ऑब्जर्वेशनल जो फाइंडिंग्स होती हैं उसके आधार पे, क्योंकि सेक्रेटरी में इन्वेस्टिगेशंस का बहुत रोल तो है नहीं, तो ऑब्जर्वेशनल फाइंडिंग मिला करके और फिर जो एक्सपीरियंस कि कौन सा वाक्य कैसे कहा गया। सर आपकी बात मेंटल हेल्थ के साथ जो आपने कही ना कि दोनों साइड को सुनना होता है, ऑब्जर्वेशन, सर कई बार शायद अपने इंडियन लॉ में भी इन चीजों को ओवरलुक किया जाता है, तो गलत न्याय नहीं हो पाता, अन्याय हो जाता है। तो मुझे लगता है कि राइट सर ऐसे ही शायद ये मेंटल हेल्थ में भी अगर आप एक साइड की बात सुनकर जजमेंट दे दें तो शायद वो भी अन्याय होगा मरीज के साथ भी और जो उसके बाकी किप्स एंड किन्स हैं उनके साथ भी। सर बहुत अच्छा, बहुत लेमैन टर्म्स में समझाया आपने, मतलब मैं सर एक थ्रू एंड थ्रू टेक्निकल पर्सन हूँ, लेकिन बहुत समझ आया सब कुछ। उम्मीद है हमारे ऑडियंस भी बहुत इंजॉय कर रहे होंगे। सर एक क्वेश्चन आया है प्रदीप कुमार जी का, क्या एंटी डिप्रेशेंट मेडिसिन जीवन भर चालू रहता है? डिपेंड करता है, ये डिपेंड करता है। असल में क्या है कि जो डिप्रेशन की जो बीमारी है ये कई फैक्टर्स पे डिपेंड करती है, उसमें उसके कई तरह के टाइप्स होते हैं। सरल भाषा में ऐसे समझिए कि कुछ आप और बहुत सिंप्लीफाई करते हैं कि कांच का ग्लास होता है, स्टील का ग्लास होता है ना? तो जी सर, अगर कांच का ग्लास यानी उसके अंदर एक फ्रेजिलिटी, एक भंगुरता उसमें पहले से मौजूद है, अगर आप पटक देंगे वो जल्दी टूट जाएगा, स्टील का पटकेगा नहीं टूटेगा, लेकिन अगर ठीक से बड़ा हाथ थोड़ा सा मारे तो दोनों टूटेंगे, ठीक है ना? तो कहने का मतलब ये कि एक तरह की भंगुरता तो हम सब में है, हम सब एक तरह से फ्रजाइल हैं। डिपेंड ये करता है कि कोई पटकने से टूट जाए और कोई हथौड़ा मारने से टूटे, या हथौड़ा रोड डॉलर चलाए तब जाके वो उसका बुरा हाल हो। निर्भर इस बात पर करता है कि आपके लाइफ स्ट्रेसर्स क्या क्या हैं, जिंदगी में क्या क्या घटनाएं आई, सब कुछ अच्छा चल रहा है, बड़ा अच्छा, अचानक आपका घर जला दिया, आपके घर में 5 लोगों को गोली मार दी किसी ने आकर के, उसके बाद तो आपको कुछ होगा ही, आप जब चीजें खो देंगे तो इसलिए मैं ये कहा कि किसी किसी में जो फ्रेजिलिटी होती है, तो कुछ पर्सनैलिटी ऐसी होती है जिनका डिप्रेशन, उसको इंडोजेनस डिप्रेशन कहते हैं, तो वो वाली कुछ पर्सनैलिटी होती है उसमें लंबे समय तक दवाएं चलती हैं, लेकिन डिप्रेशन का इलाज लंबे आजीवन चलने का ऐसा कोई ऐसी कोई बात नहीं है या आजीवन चला, शायद किसी किसी को लो मेंटेनेंस डोज देना पड़ सकता है, किसी किसी को अगर उसके उसके ब्रेन के जो न्यूरोकेमिकल ट्रांसमीटर्स हैं वो अगर इस तरह से डिस्टर्ब हैं किसी जेनेटिक वजह से, तो मनोज कुमार झा जी जुड़े हैं। जी सर, थैंक यू वेरी मच मनोज सर आपके कमेंट के लिए। अंग्रेजी साहित्य भी खूब पढ़ते हैं, जुड़े हैं, स्वागत है मनोज कुमार जी, हमारे छोटे भाई जैसे। जी सर, सर बहुत लकी हैं हम सर जुड़े हमारे साथ मनोज सर। एक्जेक्टली यही है। सर आपके इसका जो आपने अभी रिसेंटली आंसर दिया, इसको एक लाइन में सम अप करें तो डिपेंड करेगा इस पर कि जिंदगी सुनार रही या लुहार, राइट? कि हाँ, क्या आपको बिल्कुल,
जी सर ऐसे कहिए कि आप किनके हाथों में पड़े exactly. जी सर ठीक है सर, मैं आपको फिर एक इंटरटेन कर दूं कि कुछ तो वह लोहा था कुछ तो वह लोहा था कुछ दुनिया जलती थी भट्टी सी लोहारों ने उसको चाकू सा तैयार किया कि अगर मटेरियल तो वही है अगर उसको आप क्रिमिनल होने देते हैं कि फौजी में बदल देते हैं कि सर्जन में बदल देते हैं इट ऑल डिपेंड्स ऑन ट्रेनिंग वही किलिंग इंस्टिंक्ट लेके पैदा हुआ है वही किलिंग इंस्टिंक्ट के वो थोड़ी सी हल्की सी निष्ठुरता लेके पैदा हुआ है निर्भीकता लेके पैदा हुआ है उसकी रचना ऐसी हुई है वो जेनेटिक मटेरियल है अब डिपेंड ये करता है कि आप उसका क्या इस्तेमाल करते हैं आप उसको क्रिमिनल बनाते हैं फौजी बनाते हैं कि सर्जन बनाते हैं मटेरियल कहीं पढ़ा था हर इंसान में एक डॉक्टर जैकल और एक डॉक्टर हाइड होता है वो जो एक टू साइड होता है ना वो मतलब डिपेंड करता है कि किसको ज्यादा वेटेज दिया हमने अपने एक्शन से या अपने साइकोलॉजी में नहीं वो तो है ना वो तो है ना उसको फ्रायड कहते हैं कि एरोस और थैनेटोस यानी एक जो होती है वो यौन ऊर्जा होती है और एक डिस्ट्रक्टिव ऊर्जा होती है तो जो एरोस की ऊर्जा है वो क्योंकि यौन क्षमता या जो इरोटिसिज्म है या एरोस जो है या सेक्सुअलिटी है वो तो कंस्ट्रक्टिव एनर्जी वाली चीज है वहां से चीजें रची जाती है हम लोग सब सेक्सुअलिटी की पैदाइश है पूरे पूरी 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 पूरा जीवन उससे चलता है तो अथेनाटोस डिस्ट्रक्टिव वाला कॉम्पोनेंट वो हम सब में होता है हम सब में होता है हम लोग सब अपने को बचाना भी चाहते रचना भी चाहते हैं और मारना भी चाहते हैं वो सब हमारे अंदर होता है ये तो सच है निर्भर करता है कि आप कहाँ पे हैं exactly, sir. और जो एनर्जी है किस एनर्जी को आपने ज्यादा ज्यादा शेप दिया अपने अंदर की कौन सी एनर्जी को ज्यादा शेप दिया हाँ आपके परिवेश ने आपके आपके वातावरण ने किस चीज को किस एनर्जी के लिए स्कोप क्रिएट किया जी भी सर, बिल्कुल बिल्कुल सर सर अगला क्वेश्चन ये है कि जब से कोरोना का कॉन्टेक्स्ट बिल्ड हुआ है 2 साल से तब से इंडिया में काफी लोग हमारे लेवल पर या गांव घरों में भी या स्टूडेंट्स लेवल पर भी मेंटल इश्यूज की काफी बात कर रहे हैं अगर हम अखबार उठा के देखें या इंटरनेट पे देखें तो काफी आग पकड़ रहा है ये टॉपिक जो कि पहले इतना ज्यादा नहीं था तो सर क्या मुझे एक डर है कि शायद जब सब नॉर्मलाइज हो जाएगा हम अपनी अपनी जिंदगी में वापस चले जाएंगे ऑफिस जाने लगेंगे तो क्या ये जो एक शुरुआत हुई है इस एक आंदोलन की तरह मेंटल हेल्थ को जज करने की क्या ये कंटिन्यू करेगा या वही खत्म हो जाएगा महाभारत के बाद महाभारत का दूसरा युद्ध नहीं हो सकता था लोगों ने इतनी सीखें ले ली थी जी सर इतना ज्यादा खोया था लोगों ने कि लोगों को बात समझ में आ गई थी और फिर किसी बड़े युद्ध के होने में बहुत समय लगा कोरोना के आने के बाद जो लेसन्स हैं वो बहुत ही मार्मिक लेसन्स हैं बहुत मार्मिक पाठ आप कल्पना नहीं कर सकती हैं कि कैसी मार्मिकता ने विदग्ध किया है कैसी मार्मिकता ने चीर के रख दिया है पूरे देश की आत्मा को सो कह सकते हैं आपकी भाषा में कि वी ऑलवेज ट्राई to afford some laughter. True, sir. Very true. तब रो देना तो बहुत आसान हो गया है अभी कोई भी मोमेंट अगर सुबह किसी का चेहरा याद आता है मैंने अभी मेरे घर के पड़ोस में हम लोगों ने खोया डॉक्टर प्रभात कुमार बिहार के सबसे अच्छे लीडिंग और सबसे भरोसेमंद कार्डियोलॉजिस्ट जो कि इंटरनेशनल कार्डियोलॉजिस्ट थे कोरोना की वजह से गए 54 साल की उम्र में मेरे पड़ोसी चाय या जिंदगी और खाना सबका स्वाद खराब करने के लिए वो एक ध्यान ही काफी है ऐसे कई हमने फोन किया एक मित्र के घर में कि मेरा सीसीटीवी कैमरा उस परिवार ने लगवाया था व्यवसाय करते हैं मैंने फोन किया तो यंग लड़का है 40 साल का उसकी बीवी ने फोन उठाया हमने कहा उसे फोन दो बोली वो नहीं रहे कहा समझ नहीं आया वो नहीं रही
उसको बोलना पड़ा थोड़ा एम्फेसिस देके कि नहीं रही, समझ रहे ना। तो अब उसका मेरे हाथ से फोन छूट गया, हम उस मोमेंट को कैसे भूल सकते हैं। तो ऐसी कितनी ही मौतें हैं, ऐसी कितनी ही क्षतियां हैं। महान लोग जो गए वो तो गए, राजा मिनिस्टर का जाना, एक संगीत के एक सुर का जाना, एक जुगलबंदी का जाना, बहुत सारे राइटर्स का जाना, खास परंपरा का चला जाना, बहुत सारे विचारकों का जाना, विचार की परंपरा का जाना, हम कह सकते हैं तो। लेकिन समाज के हर हिस्से से, फ्रॉम एवरी वॉक ऑफ लाइफ वी हैव लॉस्ट पीपल्स, तो वो तो है, वो उसकी मैं नहीं मानता हूं कि इसकी सीख धूमिल पड़े कि जल्दी, क्योंकि क्योंकि दो तीन बातें हैं। हमारे इंडियन साइकियाट्रिक सोसाइटी में जिसका जनरल सेक्रेटरी था कुछ साल, दो सात साल पहले, तो हमारी सोसाइटी ऑलमोस्ट आगे बढ़ के लगातार काम कर रही है, अवेयरनेस का काम कर रही है डिफरेंट प्लेटफॉर्म से, लगातार ऑनलाइन काउंसलिंग, ऑनलाइन थेरेपी जितनी हो सकती है उस सब के लिए चैनल्स बने हैं। इंडियन साइकियाट्रिक सोसाइटी के वेबसाइट पे सारी इंफॉर्मेशन है और लोग अपनी अपनी तरह से कोशिश कर रहे हैं। कई कई शहरों में तो लोगों ने 24 घंटे की हेल्पलाइन शुरू कर दी है। तो ये काम जो चल रहा है, और कुछ हो या ना हो, हम सबके भीतर जो एक संदेह था कि मानसिक रोग ऐसा होता है, ऐसा होता, हमको नहीं होगा, उसको नहीं होगा, अब क्या है कि आसपास की होने वाली मौतों ने हिला दिया है। जितने भी बॉर्डर पर बैठे लोग थे वो सारे के सारे लोग बॉर्डर पार कर गए हैं, ये स्थिति हो गई है। तो ये मुझे कुछ होने जा रहा है, इसको आपदा में अवसर कहिए, लेकिन आपदा में अवसर बहुत ही घटिया शब्द मुझे लगता है। लेकिन आपदा जब इनेविटेबल हो, जब उसका आना वो आ ही गई है और वो रहना ही है, उसके साथ जीना ही है, तो जो उससे हम सीख सकते हैं, अगर मेंटल हेल्थ के लेसन हम सीख रहे हैं, क्योंकि आपने बहुत सही नोटिस किया है कि पहली बार इतने बड़े पैमाने पर चीजें, क्योंकि क्या है कि जब बड़े शहरों में जब घर में लोग बंद हो गए तो मियां बीवी में दो बर्तन टकराने लगे और मार कुटाई शुरू हो गई घर में। बिल्कुल ऐसा नहीं कि पत्नियां ही पीटी हैं, पति भी पीटे हैं कई बार, हमारे पास दोनों तरह के लोग आए हैं, लेकिन ऑब्वियसली क्रूरता का कंपोनेंट ज्यादा होता है, वो ज्यादा पत्नियां पीटी हैं, बच्चे अनावश्यक पीटे हैं, बच्चे इतने ज्यादा आ रहे हैं रोज कोई हर दिन बच्चे लगातार आ रहे हैं और वो लगातार परेशान हो रहे हैं, वो घर में बंद होने से मोबाइल और टीवी देखते देखते पढ़ाई भी उनको उसी स्क्रीन पे हो रहा है, आदमी से मुलाकात नहीं, बच्चों से मुलाकात नहीं, धौल धप्पा नहीं, हंसी मजाक नहीं, वो छेड़खानियां नहीं, तो उन्हें लगता है कि क्यों जी सर, कितने एक साहब लेके आए थे कि वो लड़की स्कूल में पढ़ती है, पहले अच्छे से रोज नहाती वाती थी, उसे नहाना छोड़ दिया, पूछा क्या, तो कहा कि वो स्कूल जाते थे तो बहुत लोग होते थे, लड़के देखते तो अच्छा लगता था। इतना इनोसेंट उस लड़की ने कहा, अब क्या क्या करना है, वही मम्मी पापा नहीं मन करता है, सो सिंपल। हमने उसको कहा कि लेकिन क्या है कि नहाने के फायदे पे मैंने उसको भाषण दिया, कुछ और समझाया, कुछ और जो उसकी क्राइसिस थी मैंने मैनेज करने की कोशिश की, कोशिश की, कोई कोई किसी खास के लिए तो नहीं नहाती, इतना सच के जाती थी, तो उसने फिर बोला नहीं था मामला, मामला सिर्फ इतना ही था कि व्हाट फॉर, कोई है नहीं तो किसके लिए, क्यों, बस आईना जब नहीं रहा होगा तो रूप के प्रति दृष्टिकोण कुछ और रहा होगा, और जब पानी में लोगों ने झांकना शुरू किया होगा कुछ और रहा होगा, और जब बढ़िया आईना झकाझक आ गया तो रूप के लोगों के एटीट्यूड बदल गया, तो ये तो होता ही। बिल्कुल बिल्कुल रहेगा, मेरा ख्याल है कि रहेगा और इसके लेसन दूर तक जाएंगे, मेरा ये मानना है, क्योंकि एक डिप्रेस्ड पिता के जाने के बाद डिप्रेस्ड हो गई माँ की संतान नहीं भूलेगी, बिल्कुल, कि उसकी माँ उदास हो गई थी और उदासी क्या है, और ऐसे लेसन भरे पड़े हैं समाज में। जी सर, और सर कोरोना से तो मुझे लगता है कि इस स्थिति में हम सब के लिए, चाहे हम लकी हो कि ऐसा कुछ बुरा घटित नहीं हुआ, लेकिन जो खुशी थी ना, एक इंटरनल हैप्पीनेस जिसको कहते हैं, वो इंडेक्स जो था अब वो लग्जरी हो गई है। शायद हम डायरेक्टली इम्पैक्ट नहीं हुए हैं, लेकिन फिर भी जब आप सुबह उठकर फोन पर चार लोगों के मैसेज देखते हो कि वह नहीं रहे वह नहीं रहे, तो वो कितना मेंटली हैरेसिंग होता है। शायद अब लोगों को ये चीज समझ में आ रहा है कि लॉस प्रोसेस करना, चाहे वो बहुत इमीडिएट ना हो, वो भी एक मेंटली चैलेंजिंग एस्पेक्ट है। इस... एक बात उदाहरण से समझो, एक कमरे में अकेला आदमी
एक बर्तन, एक टाइम खाना पका करके, एक लुंगी कुर्ता और एक पजामा एक चादर के सहारे, एक सीढ़ी से चढ़ के अकेले उतर के, उस सीढ़ी पे कोई नहीं चढ़ता है, एक ताला एक चाबी उसके पास, अगर वो है बंद उसमें और चाबी अगर उसके पास है तो वो लगभग जेल का जीवन जीते हुए भी जेल में नहीं है, और चाबी जैसे ही किसी और के पास चली जाती है वो जेल में चला जाता है। बिल्कुल सर, कोरोना ने हमसे वो चाबी छीन ली है। बहुत सही, मतलब इससे अच्छा पैरेलल कुछ हो ही नहीं सकता। बिल्कुल सच कहता हूँ मैं ये मैंने पहले कभी नहीं कहा था, ये तुमसे बात करते अचानक दिमाग में कौन था, मैंने कहा वो हमसे चाबी छीन ली है कि हम कमरा खोल के बाहर जा सकते हैं जी सर, हम कमरा खोले कहीं जा सकते हैं, किससे मिल नहीं, हम किसी को गले लगा सकते हैं। टोटली। तो ये जो चाबी का छीन जाना है ना, इसने बहुत बुरा किया है, बहुत बुरा किया है सर, और इसको महसूस करने की जरूरत है। बिल्कुल सर, एक वर्किंग प्रोफेशनल के दृष्टिकोण से भी बताऊंगी, जब शुरू में वर्क फ्रॉम होम हम लोगों को दिया गया एज अ डेली ऑफिस जाने वाला आने वाला इंसान, तो बहुत खुशी हुई, ऐसा लगा कि चलो ये कोरोना वोरोना तो चला जाएगा थोड़े दिन में, लेकिन थोड़े दिन घर से काम करके बहुत अच्छा लग रहा था कि सुबह 9 बजे उठना नहीं पड़ता है, भागना दौड़ना। लेकिन 2-3-4-5 महीने के बाद यही घर जेल लगने लगा, जिसके लिए कि शायद हम लोग पिछले 10 साल के प्रोफेशनल लाइफ में यही सोचते थे कि कभी तो ऐसा दिन आए कि ऑफिस वाले बोले घर से काम करो, लेकिन जब सर वो वक्त 4 महीने के बाद पास कर गया ना, तो ऐसा लगा कि नहीं ऑफिस ही ठीक था, वापस जाना चाहते हैं, रिज्यूम करना चाहते हैं। सर ये भी एक साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट ही है मुझे लगता है। बिल्कुल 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 बिल्कुल, बिकॉज क्या है कि सलमान अख्तर का नाम तुमने शायद ना सुना हो, जावेद अख्तर का सुना होगा जी जी, और उनके अब्बा हुजूर जानिसार अख्तर का भी सुना होगा जी सर, सुना है, बड़े शायर थे उर्दू के जी। तो सलमान अख्तर अमेरिका में रहते हैं, वो साइकियाट्रिस्ट हैं। अच्छा, और वो जावेद अख्तर से उम्र में छोटे हैं। अच्छा, सिर्फ उम्र में ही छोटे हैं, सिर्फ उम्र में ही छोटे हैं। सलमान अख्तर ने कोई 100 किताबें लिखी हैं, 100वीं किताब आ गई है, और एडिटेड और रिटन मिला करके, वो पोएट अच्छे हैं, अंग्रेजी में उर्दू में शायरी भी करते हैं, और साइकोएनालिसिस के फील्ड में वर्ल्ड में अथॉरिटी माने जाते हैं, मतलब उनके नाम के अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन के कांग्रेस में उनका पोस्टर लगता है कि सलमान अख्तर विल बी टॉकिंग ऑन दीज टू टॉपिक्स, बाहर बड़ा सा हॉल के बाहर पोस्टर लगता है, दैट काइंड ऑफ रिकग्निशन ही एंजॉयज। तो हुआ ये कि हमारी उनसे गुफ्तगू चलती रहती है, क्योंकि हम लोग एक ही मिट्टी के बने हैं, मैं जिस मिट्टी से बना हुआ छोटा सा टेराकोटा हूँ, छोटी सी मूर्ति हूँ, वो उसका उससे बने हुए विशाल महल है, हम दोनों में बहुत फर्क है, वो बहुत बड़े हैं हमसे हर मायने में, लेकिन वो मटेरियल एक है, तो थोड़ी बहुत बहुत प्यार करते हैं मुझे। वैसे ही एक बार फोन मैंने किया तो कहे यार क्या फोन कर रहे हो, वीडियो कॉल लगाते हैं, वीडियो कॉल लगा के बात करने लगे, तो उन्होंने एक बात कही, उन्होंने कहा कैसा कैसा चल रहा है बस, बोले क्या चलेगा, ऑनलाइन पढ़ा दो, ऑनलाइन साइकोथेरेपी कर दो, वो प्रोफेसर है फिलाडेल्फिया, तो कहते यार वो क्या, उन्हें कहा हाँ बड़ा अजीब लगता, तो अजीब नहीं लगेगा, आदमी सिर्फ चेहरा नहीं होता। True. एक लाइन, बड़े लोग जो होते हैं ना वो हमेशा बहुत सरल बात कहते हैं, बहुत सिंपल बात एक सेंटेंस में कहते हैं, उस पर आप पूरी किताब लिख सकते हैं, पूरा कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं कि आदमी सिर्फ चेहरा नहीं होता। बिल्कुल सर, आप तुम्हें देख रहे, तुम्हें देख रहे, सही बात है, लेकिन हम लोग सिर्फ चेहरे नहीं है, चेहरे की ये भाव भी नहीं, ऑनलाइन अगर बात करें तो आंख में आंख मिला तक नहीं सकते ना, प्रॉब्लम ये है, दोनों आंख मिला तक नहीं पाते, और हम अगर चेहरे से बात कर रहे हैं तो हमारे हाथ क्या कह रहे हैं वो नहीं पता, मेरे पैर, मेरा पोस्चर कुछ पता नहीं है, है ना। तो ये जो टाइम आया है ना, उसने मनुष्य से उसका पूरा जो उसका जो पूर्णता थी वो छीन ली है, मनुष्य बहुत बहुत कम रह गया है, वह किसी कभी आवाज में भर रह गया है, कभी वो चेहरा भर रह गया है, कभी वो होमवर्क जो अपना वर्क फ्रॉम होम करके भेज रहा है वो रह गया है, कभी सिग्नेचर भर रह गया है, वो मुकम्मल आदमी नहीं, ऑफिस में बैठ करके जो ऐसे दस्तखत है सामने चार लोग साइन करा रहे हैं आपसे, वो दबंगई कहां उस फाइल में साइन होकर चला गया उसमें, है ना। तो ये है, उसने आदमी से उसकी पूर्णता छीन ली है, आदमी बहुत कम आदमी रह गया है, ये एक बहुत भयानक स्थिति है।
और कोरोना ने हमारे साथ ऐसा किया है और ये बड़ा संकट है, सभ्यता का संकट है और संकट तो बहुत सारे और हैं, लेकिन जो सवाल था उस पर जवाब है। आगे सर बहुत सटीक जवाब, बहुत सही उदाहरण के साथ। सर बहुत नेहा गुप्ता जी कहती हैं, बहुत अच्छी कन्वर्सेशन, अपने मन की बात नहीं होना, क्या यहाँ से डिप्रेशन की शुरुआत होती है? मानसिक मजबूती के लिए लोग क्या करें? मन की बात नहीं होना तो के भी दो पहलू हैं। मन तो बहुत कुछ कहता है, तो मन को कितना सुना जाए भी महत्वपूर्ण है। उससे नहीं होता है, होता यह है कि आपका मन जो है वो किस चीज को देखता कैसे है। आप एक ही चीज को, एक दृश्य को दो लोग देखते हैं और दोनों लोगों में दो तरह की प्रतिक्रियाएं होती हैं। मैं सड़क पर चला जा रहा हूं, किसी ने मुझे गाली दी तो मुझे ये लगता है कि तो बंदा गाली दे रहा है, कुछ प्रॉब्लम तो है उसको, कोई अभाव है, या तो अपब्रिंगिंग में प्रॉब्लम है, या उसकी उसके साथ कोई अत्याचार हुआ है, या उसका उसको कुछ साइकोपैथोलॉजी उसके दिमाग में है, नहीं तो इतनी छोटी सी बात को गाली क्यों देता है। और कोई आदमी गाली के जवाब में उससे ज्यादा मतलब घिनौनी किस्म की गालियां, ज्यादा भयानक गाली, या फिर घुसा या नुका या फिर गोली चल जाती है, कुछ भी, तुमने गाली दी मैंने गोली चला दी, लाइक दैट। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस चीज को कैसे हैंडल करते हैं, कैसे आप देखते हैं उस चीज को। तो दरअसल डिप्रेशन डिपेंड करता है ये कि एक तो कि हमारी जो अपनी जेनेटिक संरचना है, यानी जो हमारी अपनी फ्रेजिलिटी है कि हम शीशे कांच के बने हैं कि हम स्टील के बने हैं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। दूसरी चीज कि हमारी अपब्रिंगिंग में हमें दुनिया को देखने का क्या सिखाया गया, मतलब ये नहीं कि अपब्रिंगिंग मतलब कोई बहुत क्लासिकल तरीके से स्कूल खोल कर सिखाए, जो हम घर परिवार समाज में सीखते हैं नेचुरली, तो वो जो अपब्रिंगिंग है उसने हमें दुनिया को देखने का क्या नजरिया दिया, और उसके हिसाब से फिर हम तब हम कैसे रिएक्ट करते हैं। मन की बात का ना होना से ज्यादा अच्छा मैं ये कहूंगा कि परिस्थितियां लगातार विपरीत होती चली जाए। परिस्थितियां अगर लगातार विपरीत होती चली जाए तो निश्चित रूप से आदमी परेशान होता है, फ्रस्ट्रेशन आता है उसमें, निराशा आती है, बहुत ज्यादा एंग्जाइटी होती है उसको, और जेन्युइनली डिप्रेशन होता है उसको, ये तो बात सच है। लेकिन अपनी फ्रेजिलिटी का भी रोल है। मानसिक मजबूती के लिए क्या करें? पहली बात तो ये है कि जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है एटीट्यूड। पहली चीज तो यह है कि आपको स्वीकार करना है जो कुछ भी हो रहा है ठंडे दिमाग से। कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी का बेसिक जो तरीका है वो यही है कि आप अपनी चीज इर्द गिर्द होने वाली चीजों को समझने की ठीक से कोशिश कीजिए। मैं एक उदाहरण दे रहा हूं। आज एक किसी लड़की का फोन आया कि मेरा बहुत बात किसी ने करवाया, जरा फोन पर बात कर लीजिए, हाथ हो सकते नहीं है, मेरा ठीक है कर लेते। तो हमारे इन लॉज जो है वो हर बात के लिए पूछने कहते हैं, हमारे इलाम बॉम्ब में वर्किंग हूँ लेकिन हम अपने मन से कुछ खरीद नहीं सकते हैं, खरीदेंगे तो लोग बहुत गुस्सा करेंगे, मैं अपने मन से मायके नहीं जा सकती, वगैरह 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 वगैरह, मैं मन का कुछ नहीं कर सकती। तो मैंने उसको दो बातें कही, मैंने जो मूल बात कही वो ये, मैंने कहा कि देखो एक बात समझने की जरूरत है कि तुम जहां पे शादी होकर के गई हो वो एक नई जगह तो है, यकीनन 3-4 साल हुए हैं 5 साल, लेकिन तुम जो चली गई थी बाहर काम करने पति के साथ, अभी लॉकडाउन में घर आ गई हो वापस और यहाँ पे प्रॉब्लम्स आने शुरू हो रही हैं, तो बात तुमको ये मानना तो पड़ेगा कि तुम्हारे घर में 2-3 देवर भी रहते हैं, सास ससुर भी सब लोग हैं, तो ये तुम्हारा का पूरा एक्सटर्नल बिलीवर बदल गया, वो अब नहीं है, तुम्हारी सारी मनमानियां नहीं हो सकती। एक बात तो अपने मन को थोड़ा सिकोड़ दो, पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि तुम मदर में मतलब मायके में ससुराल में जो फर्क है वो ये है कि मायके जो है वो तो माँ की गोद है, धरती है, और वो जब तक माँ है तब तक वो है, उसके बाद माँ के बाद धरती ही माँ होती है सिर्फ, और कोई माँ नहीं होती है। माँ तो सिर्फ वही हो सकती है, वही हो सीता की, जब माँ उसके पास नहीं थी तो धरती में गई। मैं मिथिला के लोगों से बात कर रहा हूँ, मिथिला के मन से बात कर रहा हूँ, उससे मैं उदाहरण दे रहा हूँ कि फिर उसको धरती से ही बात करनी पड़ी कि मैं तुम्हारे पास आ रही हूँ। तो अंतिम चरण तो वही है पति से अलग होने के बाद, उसके साथ वही होता है, लेकिन आप जहां पे जाते हैं वो भी वहां भी एक गोद है,
लेकिन उस गोद के हिसाब से थोड़ा सा आपको मॉडरेट तो आपको करना पड़ेगा, थोड़ी बहुत तो आपको कोशिश करनी पड़ेगी। आप माँ की गोद ओन करते थे जी, है ना, लेकिन यहां वाली गोद को आप ओन नहीं करते हैं। लेकिन ओन अगर करना चाहते हैं तो ट्राई टू स्टार्ट बिलोंगिंग, अ सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस इफ यू कैन इनकल्केट योरसेल्फ, देन इट विल बी वेरी इजी फॉर यू टू ओन इवन दैट लैक। तो इसके लिए मैं एक बहुत अच्छा एक नाटक था, शी स्टूप्स टू कॉन्कर। यस, मैं सबको कहता हूं बेटियों से कि वो जब भी ससुराल जाए तो वो 5 साल तक, मेरी पत्नी इस बात को कहती है कि 5 साल तक चुप रहो, उसके बाद तुम जो बोलोगे सब सुनेगा। तो 5 साल तक तो चुप रहना बहुत जरूरी है। ये बात मैंने उसको कही, मैं नहीं जानता हूं कितना उस पर असर पड़ेगा। मैं कहा तुम साथ अगर 5 साल गुजार दोगे इनको, इनको सुनते हुए और थोड़ा सहते हुए, उसके बाद तुम जो बोलोगे सब कुछ सुनेगा। तो थोड़ा वो उस तरह से रास्ता बनाना पड़ता है, निगोशिएट करना पड़ता है। एंड निगोशिएशन इज नॉट ओनली अबाउट बैड काइंड ऑफ थिंग और बिजनेस काइंड ऑफ थिंग, इन एवरी मोमेंट ऑफ लाइफ वी नीड टू निगोशिएट। हम लोगों से निगोशिएट करते हैं कैसे बिहेव करें, कैसे क्या करें, वो निगोशिएशन बहुत इंपॉर्टेंट है। मानसिक मजबूती के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपका शरीर स्वस्थ रहे, क्योंकि हेल्दी बॉडी में हेल्दी माइंड, और हेल्दी माइंड है तो बॉडी हेल्दी, ये दो तरफा मामला है। तो आपका शरीर स्वस्थ रहे, पौष्टिक भोजन लें, नियमित व्यायाम हो, और उससे इंपॉर्टेंट चीज है ऑलवेज कीप सर्चिंग मीनिंग इन योर लाइफ, क्योंकि जैसे ही आप मीनिंग खो देते हैं आप खुद को खो देते हैं। सफरिंग्स में भी एक मीनिंग होती है। अगर वो मीनिंग, नीत्शे का एक बहुत फेमस कोट है कि इफ यू हैव अ व्हाई यू विल सर्वाइव एनी हाउ, अगर आपके पास एक वजह है तो आप किसी न किसी तरह से सर्वाइव कर ही जाएंगे। विक्टर फ्रैंकल एक साइकियाट्रिस्ट था ऑस्ट्रिया का, और उसे नाज़ियों ने उठा लिया था, वो ऑस्विट्ज़ सब जगह रहा था, उसके पूरे परिवार के लोग गए उसमें, और लॉट उसने किताब लिखी थी मैन सर्च फॉर मीनिंग, फेमस किताब है, बहुत ज्यादा बिकी है किताब वो। तो वो एग्जैक्टली उसमें पूरी पूरी बात उसमें इतनी ही है, अगर एक लाइन में कहें कि भाई अगर आप अपना, वो एक बात कहता है कि तुमसे सब कोई, तुमसे हर चीज छीनी जा सकती है, लेकिन परिस्थिति के प्रति तुम्हारा जो एटीट्यूड है उसको कोई नहीं छीन सकता। बिल्कुल सर। How you react to something, that right will never be taken away from you. और ये बहुत बड़ी आजादी है, और जो इस आजादी को समझ लेता है उसको जेल में बंद कर दो। आखिर कैसे, मैं एक छोटी सी घटना बताता हूं उसे। विक्टर फ्रैंकल कहता है उसमें, बहुत इंटरेस्टिंग है कि एक ब्लैक गार्ड था, ब्लैक गार्ड आता है बोलता है कि डॉक, वो डॉक्टर था, डॉक व्हाट डू यू थिंक व्हेन द वॉर विल एंड, तो ये बोला कि व्हाट डू यू थिंक व्हेन द वॉर विल एंड, दैट इज अ कॉन्ट्रा क्वेश्चन फॉर मी, आई थिंक वॉर विल एंड ऑन 15th of March 1944, लाइक दैट। ही गिव सम आंसर, फाइन, ओके। वो जो दिन था वो कुछ समय आगे था। अब विक्टर फ्रैंकल लिखता है कि जैसे जैसे समय बीतता गया, वो तारीख नजदीक आती गई, वो बीमार पड़ता गया, और उसी दिन वो मर गया जिस दिन उसको उम्मीद थी कि वार खत्म होगा, जबकि वार खत्म हुआ नहीं, एंड ही डाइड ऑन दैट डे। ये कह के रह गया, लेकिन मैं अपनी तरफ से दूसरा एनेक्डोट जोड़ूंगा कि नहीं मालूम था कि जेल से कब छूटेगा नेल्सन मंडेला, लेकिन नेल्सन मंडेला को जब बंद कर दिया गया तो चूंकि उसके पास एक वजह थी, he was having a why, he was having a meaning in his life, कि जब भी छूटेंगे हम अश्वेतों को इकट्ठा करके उनके अधिकार की लड़ाई लड़ेंगे, उनकी आवाज बने हुए, तो उसके पास जो एक कारण था, there was a why, there was a meaning, he survived, date उसके पास भी नहीं था कि हम कब छूटेंगे, लेकिन उसने कोई तारीख तय नहीं की, उसने सिर्फ अपने उस मीनिंग की बात की। तो मीनिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, और मीनिंग के लिए कोई करना कुछ नहीं है, मीनिंग के लिए करना है कुछ खास करना है, कुछ नया सीखना है, वो चाहे जलेबी बनाना हो, चाहे जलेबी जैसा गप करना, कुछ भी वो, हाँ कुछ भी आपको नए तरह का कुछ काम सीखना है, कोई खास तरह का गाना सीखना, गीत सीखना, पेंटिंग सीखना, बागवानी सीखना, या गांव में है तो गाय पालन सीखना, कुछ भी, दूध दुहना सीखना, कुछ भी आप नया करते रहिए, आपको मीनिंग मिलेगा। एक दूसरी चीज, लोगों से मिलना, नए नए तरह के लोगों से मिलते हैं तो आप बदल जाते हैं,
बहुत अच्छा नुस्खा दे रहा हूँ। क्रिएटिविटी का बेसिक प्रिंसिपल जो क्रिएटिविटी की मां मानी जाती है कि जो बड़ा काम करे वो क्रिएटिव लोग है, उसके कई कैटेगरीज बनाए गए हैं, उस पर कभी बात कर सकते हैं हम लोग। उसमें एक है मिनी सी जो सबसे पहली जो सीढ़ी है क्रिएटिविटी की, या जो सबसे कॉमन क्रिएटिविटी है, वो ये है कि आप जब किसी से मिलते हैं, कुछ पढ़ते हैं, कुछ सीखते हैं, तो आप बदल जाते हैं। यानी आपके कन्विक्शंस में चेंज आता है, आपके बिलीफ सिस्टम में चेंज आता है, आपके इमोशनल रिएक्शंस में चेंज आता है। ये जो चेंजेज हैं, दिस इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ क्रिएटिविटी। जी सर। और अगर आप अपने आप को क्रिएटिवली मैनेज करते हैं इस तरह से कि आप जब मिले तो उस आपने चाहे जिसका भी भाषण सुन लिया, चाहे जो किताब पढ़ ली, अगर आप उस बदलाव को महसूस कर सकते हैं तो you are changing, modifying yourself creatively, and this is a kind of safeguard against all depressions. बिल्कुल सर, totally. ये important है, मानसिक मजबूती की बात जब कर रहे हैं तो देह के साथ साथ मन को ऐसे मजबूत करें। जी बिल्कुल सर। सर एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहूंगी सर, जब लॉकडाउन लगा था कंट्री में तो आप फेसबुक पे एक्टिव रहते हैं, देखा होगा आपने बहुत सारे चैलेंजेस चल पड़े थे कि लड़कियां साड़ियां पहन रही थी, कोई जलेबी बना रहा था, कोई केक बना रहा था, तो कभी कभी थोड़ी हंसी आती थी देखकर कि ये अचानक लोगों को क्या हो गया है, क्या पहले साड़ी पहनने के लिए नहीं सोचा कभी। लेकिन सर आपकी बात से अभी कनेक्ट कर रही हूं तो ये लगता है कि वो सर्वाइवल किट था उन लोगों का, जिनके पास की एक पर्पस था उस वक्त, और शायद बहुत हेल्प किया होगा उस पर्पस ने, इन वट एवर वे दे वेर एबल टू कीप देमसेल्व्स गैदर्ड, वो कर रहे थे। Very तो good. शायद बहुत अच्छा पॉइंट है। जी और सर एक और से तुम बहुत समझदार हो, सेंसिटिव हो और वेरी एनालिटिकल देन यू हैव। बिल्कुल मिनी सी का एक आंदोलन चल गया था उस समय, बिल्कुल उसको ऐसे कह सकते हैं मिनी सी मूवमेंट, एंड आई विल राइट अ पीस ऑन दिस मिनी सी मूवमेंट ड्यूरिंग फर्स्ट लॉकडाउंस, इनिशियल लॉकडाउंस। थैंक यू सो मच सर। और सर और एक ऑथर, I'm honored सर। क्योंकि इस बार सेकंड वेव कोरोना का आया, इसने तो दूसरी चीजें कर दी, किसी चीज का मौका नहीं दिया। अभी तो केवल रोना तड़पना मातम और डर, चीजें बदल गई, लेकिन मेरा ख्याल है पिछली तैयारियों ने मदद कुछ ना कुछ तो की है। की है जी जी सर। मैं पिछले लॉकडाउन में एक दो स्टाफ, एक घर में जो का खाना बनाता है, और मैं, मेरी श्रीमती जनवरी में अमेरिका चली गई थी और मैं घर में अकेला था, और वो जून में लौट आई थी जब वंदे भारत मिशन शुरू हुआ, तो लगभग 3 महीने में घर में अकेला रह गया था। और पूरे पूरे उस पूरे पीरियड में उस पर फिर कभी हाउ क्रिएटिवली एंड कॉन्स्ट्रक्टिवली आई मैनेज माई सेल्फ। श्योर सर, बिल्कुल सर। शायद स्वतंत्रता सेनानी लोग जो होते थे, जो इतना जेल टर्म्स काटते थे वो लोग, तो उनके कईयों ने किताबें लिख दी, मतलब अभी कुछ पॉलिटिकल तैयार किया, नेहरू जी ने भारत की खोज फाइनल ना भी किया हो तो कम से कम ड्राफ्ट तो तैयार कर ही लिया था उसके फर्स्ट ड्राफ्ट। बिल्कुल सर, अभी कहीं पढ़ रही थी आडवाणी जी ने भी अच्छा समय गुजारा था, तो उन्होंने वही लिखा था कि मेरा वो वक्त बर्बाद नहीं हो रहा था क्योंकि मैं तो लिख रहा था। तो ये पढ़ के बहुत इंस्पिरेशन मिला मुझे कि हम भी तो लॉकडाउन में काइंड ऑफ जेल में ही है, क्यों नहीं कुछ लिख डालते। ऐसी महान कृति अज्ञेय की शेखर एक जीवनी बहुत बड़ी मानी जाती है, वो उसके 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 ड्राफ्ट वहीं तैयार, उसका ड्राफ्ट वहीं तैयार जेल में जी। जब वो बहुत सर्वाइवल किट वाली बात है सर, वही कोई जेल में क्या है कि जब तुम्हारे पास कंप्यूटर नहीं था ना, और एक तपन रॉय का मैंने जिक्र किया था कि उन्होंने सेक्रेटरी बनाने के सेक्रेटरी के लिए प्रेरित किया, तपन दा एक बात कहते थे कि पुराने जमाने के लोग जो होते थे ना, उनकी ताकत उनकी भुजाओं में होती थी, और जो भी पैसे हैं वो अंटी में, मतलब कमर में बांध के चलते थे, और जो भी ज्ञान है दिमाग में होता था, क्योंकि किताबें लाइब्रेरी और कंप्यूटर तो थे नहीं, है ना, तो सब कुछ साथ में, वो नॉलेज हो या ताकत हो या पैसे हो, सब उनके पास। और हमारा क्या, पैसा बैंक में, क्रेडिट कार्ड हो गया तो कुछ नहीं कर सकते हैं, है ना। और ताकत कहाँ है, तो ताकत पुलिस के पास है, या फिर वो बंदूक जो घर में पड़ी हुई है, अपना बॉडी को कुछ खास काम कर नहीं पाएगा उसमें, और दिमाग जो है वो गूगल महाराज के पास है।
और एवरीथिंग गूगल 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 जी से गूगल जी जरा बताइए कि क्या हुआ। पहले इतिहास की तारीखें लोग याद रखा कर योगेंद्र मिश्र वैशाली के रहने वाले थे और एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री के बड़े विद्वान, तारीखें उनको यूं याद रहती थी, टक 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 टक, इतिहास की सारी तारीखें टक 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 बोलते थे। अब उसकी जरूरत नहीं है, यू कैन रेफर, और आसान है। आप उसको, आप टेक्नोलॉजी ने उन चीजों को छीना तो है ही आपसे, वो तो है ही सर। वैसाखी बन गई है टेक्नोलॉजी। कभी कभी मुझे ऐसा लगता है, ऑल्दो आई एम फ्रॉम टेक्निकल फील्ड, शुडंट से दिस आइडियली, लेकिन कभी कभी लगता है कि हम बहुत ज्यादा डिपेंडेंट हो गए हैं। तब ये है कि फिर आपको नए डायमेंशंस एक्सप्लोर करने पड़ेंगे जी, फिर आपको नए डायमेंशंस एक्सप्लोर करने पड़ेंगे। ब्रेन को एजिंग से बचाने का जो तरीका है वो ये है कि जो काम आपका ब्रेन कर रहा है वो कर रहा है, जो काम आपका ब्रेन नहीं कर रहा है उस काम में लगाइए उसको। अगर आपका ब्रेन कविता लिख रहा है तो उसको शतरंज खेलने में लगाइए, अगर आपका ब्रेन मैथमेटिकल फार्मूला कर रहा है तो पेंटिंग में लगाइए। क्या है कि ब्रेन के कनेक्शन जुड़े हुए हैं आपस में। अब टास्क देंगे, ब्रेन प्लास्टिक चीज है, वो चेंज होते रहता है, सारे सेल्स बदलते रहते हैं, उसको आप टास्क दीजिए सब हो जाएगा। एग्जैक्टली सर। और एक एस्पेक्ट मुझे भी लगता है कि हमारे जेनरेशन में डिप्रेशन से, मैं नहीं जानता हूँ, मैं जानता नहीं था, दिल्ली ने नींद की बीमारी का इलाज मरीज का लिख कर किया और अकादमी सम्मान मिला इस योजना पर, मैं नहीं जानता, ऐसा नहीं है कोई कोई, मैं तो बहुत कम पढ़ा लिखा आदमी इस मामले में, बहुत बहुत इतनी बड़ी बात है नहीं सर। सर ये लेकिन बहुत, आप जो बात कर रहे थे ये बिल्कुल वही है, इट्स पैरेलल टोटली, बस एक एग्जांपल है कि कैसे पॉजिटिव क्रिएटिविटी कैन हेल्प यू ग्रो, हेल्प यू क्योर। ये चीज बहुत इस एग्जांपल से भी हम देख रहे हैं, लिली रे ने जो लिखा था। सर एक और हमारी जनरेशन के साथ प्रॉब्लम है कि हमने लर्निंग को बहुत अंडर रेटेड कर दिया है। एक पर्सनल कोट है मेरा, लर्निंग इज द स्ट्रॉन्गेस्ट वेपन इन द आर्टिलरी ऑफ योर वेल बींग। मुझे जैसा लगता है कि अच्छा नहीं लग रहा, सैड फील हो रहा है, फीलिंग वेरी ट्रैप्ड, तो कुछ नया सीखने से, पर्सनल एक्सपीरियंस है सर, बहुत लिबरेटेड फील होता है। शायद सर इस चीज को थोड़ा साइकोलॉजिकली एनालाइज करके आप अपना एस्पेक्ट बताएं कि ये सेंटेंस इतना अपने आप में एक्सप्लेन है कि इसको अलग से एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। जो मैंने इतनी बातें पहले कही वो उसको आपने फिर समराइज ही किया है कि आप अगर अपने को, आपका दिमाग का हिस्सा जो काम नहीं, जो काम कर रहा है वो तो कर रहा है, घर में आप बंद हैं तो आप बंद हैं, ऑफिस का होम कर रहे हैं, वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, लेकिन आपका दिमाग का बहुत सा हिस्सा काम नहीं कर रहा है। वो जो वॉकिंग से मिलता था ब्रेन को नहीं मिल रहा है, वो मूवी थिएटर हॉल में जाके किक मिलता था वो नहीं मिल रहा है, वो जो दोस्तों के साथ गप करने में मिलता था वो नहीं मिल रहा है, या मीटिंग्स के लिए ट्रैवल करके जाते थे वो ट्रैवल की पूरी तैयारी मुझे मिलता था वो नहीं मिल रहा है। एवरीथिंग हैज बीन टेकन अवे। तो अब क्या है कि आपको उसको उसको सब्स्टिट्यूट तो करना पड़ेगा, नहीं तो फिर आपका ब्रेन सिकुड़ जाएगा, आप चीजें आपकी नष्ट होने लगेगी, तो आपको उसके लिए पैरेलल्स ढूंढने पड़ेंगे। और अगर आदमी के दिमाग के बारे में बात करें तो मोटे तौर पे अगर देखें तो क्या है, या तो आप सोचते हैं जी, या तो आप इमेजिन करते हैं, इमेजिन करना भी सोचना ही है, लेकिन सिक्वेंशियल थिंकिंग और इमेजिन करने में फ्लाइट ऑफ आइडिया दोनों को अगर जोड़ देते हैं तो इसके अलावा आप ट्रेनिंग में जाते हैं, यानी प्रोसीजर्स में जाते हैं, यही दो तीन चीज तो दिमाग करता है जो बायोलॉजिकल फंक्शन के अलावा, कि वो सोचता है, यानी बहुत ही लॉजिकल तरीके से सोचता है स्टेप बाय, यानी उसका जो कॉग्निटिव फंक्शन है वो ठीक से काम करता है, सही निष्कर्ष तक, जजमेंट तक पहुंचने की कोशिश करता है, एनालाइज करता है चीजों को, या इमेजिन करता है फ्लाइट ऑफ आइडिया के साथ, इसमें बहुत सारे ऑप्शन अपने को ले जाता है, या फिर वो किसी प्रोसीजियर को लर्न करता है, अपने को ट्रेन करता है किसी प्रोसीजियर के लिए। बिकॉज क्या है प्रोसीजियर, जब एक बार सीख जाए गाड़ी चलाना आप सीख गए तो सीख गए ना, दोबारा तो आपको सीखना नहीं पड़ता, रोज तो आप दाएं बाएं देखते रहे तो पता चला जाता है, सड़क को नापते तो नहीं इन स्टेप लेके कि मोड़ना कहाँ से गाड़ी है, ये गाड़ी इतने मुड़ेगी कि नहीं मुड़ेगी, तो ये जो प्रोसीजरल मेमोरी है वो होती है, इतनी ही चीजें हैं, तो आप उसके लिए कुछ ना कुछ करते रहिए कि आपको क्या
अच्छा ये वाला काम तो कर लिया, ये वाला पोर्शन बच गया, ये वाला बच गया, तो आप कुछ पढ़िए, फिजिकल एक्सरसाइज कीजिए, पढ़िए, वॉक करिए, आप डायलॉग कीजिए, जो हम कन्वर्सेशन कर रहे हैं वर्चुअल ही सही, कुछ तो हो रहा है, कोई चेहरा भी तो कम से कम दिख रहा है, आंखें तो दिख रही हैं, मतलब आदमी मिलाने की कोशिश तो कर रहा है कम से कम किसी इंसान से आंख, नहीं तो आप घर में अकेले बंद तो आप वो भी नहीं कर पा रहे हैं, या पांच चेहरे को देख रहे हैं, तो ये तो होना शुरू, फैमिली बर्थडे ऑन जूम, हमारे घर में जो पोती का जन्मदिन था पिछले साल हुआ कि बर्थडे ऑन जूम कनेक्शन, अब इट वाज जूम, उसमें मेरे गांव में जहां मेरी मेरी मां रहती हैं संजोग से अटल कनेक्शन, अच्छा जूम वहां भी गया और जूम दिल्ली में भी, और यहां ना देश के कई हिस्से बनारस और दिल्ली और पटना और गांव और सब जुड़ गए एक साथ, और वो जूम पे और फिर हंसी मजाक लग रहा है, सब एक जगह बैठे हैं, कॉल में बैठे हैं, तो दीज आर ऑप्शंस जिसमें आप अपने दिमाग को सूखने से और अपने आपके भीतर के झरने को बंद हो जाने से बचा सकते हैं। बिल्कुल सर, ओएसिस इन द डेजर्ट वाली बात है कि एक कुछ तो हरियाली मिल गई जहां कुछ दिख नहीं रहा था, समझ नहीं रहा था वहां, थैंक यू वेरी मच सर, है उसको बनाना पड़ता है जी। ओएसिस के लिए उर्दू में कहते हैं नखलिस्तान और हिंदी में संस्कृत में कहते हैं शाद्वल, मैं नोट कर लेती हूँ सर, बहुत सुंदर वर्ड है। ओके सर, अब थोड़ा सा आपकी राइटिंग्स की तरफ बात करते हैं, जिंदगी के तो बहुत सारे फॉर्मूले मिल गए हमारे लिसनर्स को और जो बाद में रिकॉर्डिंग्स देखेंगे, बहुत ही इंफॉर्मेटिव सेशन है, तो मैं जानना चाहूंगी सर थोड़ा सा सरस्वती के बारे में बताएं, जो आपकी अपकमिंग कलेक्शन है आपका सरस्वती रिवर के ऊपर। सरस्वती तक पहुंचने की यात्रा थोड़ी लंबी है तो मैं आप अगर इसको, क्योंकि सरस्वती तो अभी उसका एक भी अंश कहीं प्रकाशित नहीं है, एक छोटी सी कविता आई थी उसके अलावा तब कुछ भी प्रकाशित नहीं है, और एक दो मित्रों के अलावा किसी ने उसके किसी अंश को पढ़ा भी नहीं है, तो सवाल को मैं आपके सवाल तक सरस्वती तक पहुंचने के पहले मैं जरा पीछे शुरू करूंगा। जी जी बिल्कुल सर, जो आपने शुरू में पूछा था साहित्य की यात्रा, मैंने कहा था फिर कभी मौका आएगा तो मैं चर्चा करूंगा बातचीत में, मेरी ऐसा हुआ कि मेरे जो पहले मैंने चूंकि मुझे मैं गजलें भी लिखता था कविताएं भी सब बेकार जैसी शुरू में, तो जब कुमार मुकुल से मुलाकात हुई कुमार मुकुल ने कहा कि भाई गजलें आप बढ़िया लिखते हैं, तो गजलें लिखने लगा कुछ ज्यादा, ऑलमोस्ट एवरी डे कुछ ना कुछ दो चार लाइन, धीरे धीरे करके वो एक किताब आई वो राजकमल से आई 2004 में, उसका नाम था कर्ज़ तहजीब एक दुनिया है, इस लाइन का मीनिंग एक ही है कि जो संसार है वो सभ्यता के एक ऋण के रूप में हमें मिला है, वी आर इंडेब्टेड टू सिविलाइजेशन, क्योंकि मेरा ये मानना है कि हमने सब तो हमें बना बनाया मिला है, भाषा जिसमें बोल रहे हैं बनी बनाई मिली है, कपड़े जो हम पहन रहे हैं मैंने डिजाइन नहीं किए, कपड़े का धागे का आविष्कार नहीं किया, पृथ्वी बनाई नहीं, खाना का कोई भी सामान खोजा नहीं, तब भी कहते हैं इट्स माई लाइफ, मैंने काय का इट्स माई लाइफ यार, कुछ नहीं है तुम्हारा, तुम तो इस बनी बनाई सजी सजाई दुनिया में आए हो, पूरा मंच किसी और का है, तुम तो अपना रोल करने आए हो, इसलिए जब आओ तो रोल करो और गंदा मत करो, तो ये सेंस मुझे शुरू से रहा है कि भाई स्टेज पे आए हो तो ऐसा नहीं है, डोंट क्रिएट न्यू सेंस, प्ले योर रोल डिसेंटली एंड नाइसली, यही सबसे इंपॉर्टेंट है। तो ये रजत वाली किताब आई, उसके बाद मनोवेद पत्रिका निकालने की योजना बनी उस बीच में, और मेंटल हेल्थ इश्यूज को एड्रेस करने की उसके चक्कर में, और पटना से एक दैनिक जागरण अखबार का एक कसौटी चार पेज का पन्ना निकलता था, उसके लिए लोगों ने कहा कि आप कुछ लेख लिखिए इस पे, शराबखोरी पे, तो कभी किसी फिल्म पे, कभी किस पे, निःशब्द पे, कभी चीनी कम फिल्म पे, ऐसे ऐसे जहां पे कुछ ट्रिक्स हैं, कुछ खास चीजें हैं, तो उसके लिखने के चक्कर में मैं उसके बाद वो चीजें इतनी पॉपुलर हुई कि लोगों ने कहा कि मेरे लिए लिख दो, तो अब लोकमत समाचार से फोन आ रहा है, तो अब कादम्बिनी से फोन आ रहा है कि अब गद्य लिख दो, लेख लिख दो, इसके चक्कर में तो संजोग से जो एक टॉपिक्स पे लिख वो हमारे कंटेम्प्ररी थे, तो मैंने जो लिखना शुरू किया तो लिखते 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 मैं कई बार लोगों का था कि इस विषय पर लिखूं क्या, तो उसके चक्कर में पूरी एक पूरी मनोमर और मनो
मनोविज्ञान डाइजेस्ट के जो लेख हुए सब मिला के पूरी एक किताब बन गई, एक मनोचिकित्सक के नोट्स जी। वो गौरीनाथ है, अंतिका प्रकाशन का है, दिल्ली में रहते हैं, वो मैथिली अनल कांत के नाम से कविताएं भी लिखते हैं, सॉरी अनल कांत के नाम से कहानियां लिखते हैं, उपन्यास लिखते हैं, और अंतिका प्रकाशन उससे वो किताब आई और वो किताब बहुत पॉपुलर हुई, कुछ ज्यादा ही पॉपुलर हो गई और कुछ अवार्ड वार्ड भी मिल गया उसको एक। तो उसके बाद अगली किताब जो थी वो चूंकि उसमें बेसिकली जो पोस्ट ग्लोबलाइजेशन सोशियो इकोनॉमिक एंड कल्चरल चेंजेज हुए उसको एक साइकियाट्रिस्ट अपने क्लिनिक में बैठ के देख रहा है, तो ये किताब इस तरीके से लिखी गई थी एंड वो नजरिया मेरे अंदर परसिस्ट करता रहा। उसके बाद एक किताब आई मॉल में कबूतर जी, वो कविताओं की किताब थी और वो थीम बेस्ड थी जिसमें मॉल वॉज द प्रोटैगोनिस्ट। यस, और मॉल में कबूतर उसका नाम इसलिए रखा था क्योंकि मैं गया था यूके और वर्ड्सवर्थ का जो घर था उसके घर में गया तो जो, और उसके आगे एक जो लेक बहुत सुंदर है, कौन सा लेक कहते हैं उसको, अभी बोल रहा हूँ, अभी आएगा तो बोल दूंगा जी, विंडरमियर, विंडरमियर लेक वहां पास में है, ग्रासमियर में इसका घर है और विंडरमियर में लेक, वहां बहुत सारे उजले उजले कबूतर दिख रहे थे। और यूके की उस यात्रा में कई बार गया यूके, लेकिन यूके की उस यात्रा में हुआ क्या, मुझे लगा कि उन कबूतरों को अगर हम कहीं जो यूके की सड़कें होती हैं, जो बसा बसा इलाका होता है वहां बाहर खाने को कुछ गिरा हुआ नहीं रहता है, सब कुछ क्लीन रहता है। मेरे दिमाग में आया कि ये जो कबूतर अगर मॉल में घुस जाए, मतलब कहीं घुस जाए तो मॉल में ही फंस के मर जाएगा, निकल नहीं पाएगा, जैसे बंद बंद मॉल्स होते हैं सब, तो वहीं से आया। तो वो मेटाफर आया कि इंसान जो है वो एक कंज्यूमरिज्म का जो मॉल बना हुआ है उसमें फंसा हुआ कबूतर है, उस कविता में कबूतर मर जाता है और लगता है कि हम भी इसमें फंस के मर जाएंगे और हमारी हमारा जो ह्यूमन कंपोनेंट है वो मर रहा है। बेसिकली ये थीम, अब ये बहुत अलग तरह की कविताएं हैं बट अल्टीमेटली जो है वो इस टाइटल के अंदर आ जाने वाली। इसके बाद एक किताब आई आम्रपाली और अन्य कविताएं, मुझे इतिहास से मिलना बहुत प्रिय है, इतिहास के पात्रों से मिलना बहुत प्रिय है। मैं विद्यापति के साथ अगर दो चार पांच साल रहना हो तो मैं रह सकता हूँ, मंडल मिश्र के घर में मुझे रहना हो तो मैं रह लूंगा जाकर के, भारती जी के साथ मैं कहूंगा कि कुछ बना के खिलाइए और पढ़ाइए, मैं उनसे ट्यूशन पढ़ने के लिए तड़पता हूँ, मैं भारती जी के यहाँ जाकर ट्यूशन पढ़ता तो कितना अच्छा होता, ये मेरा टेम्परामेंट रहा है। इसी के चक्कर में हुआ क्या कि इतिहास एक अगला संग्रह आया, वो वैसी कविताओं का कलेक्शन आया जिसमें मेरी यात्रा के दौरान कविताएं लिखी गई या इतिहास के चरित्रों से इनकाउंटर्स हुए, तो वो किताब ये। इसके बाद एक 11 साइकियाट्रिस्ट का इंटरव्यू किया था, वो किताब आई मनोचिकित्सा संवाद, वो भी काफी पॉपुलर हुई। गद्य की वाली किताबें बहुत जल्दी पहुंचती हैं लोगों तक, कविताएं कम पढ़ी जाती हैं समय में। उसके बाद संयोग हुआ कि दीदारगंज की यक्षिणी जो पटना म्यूजियम में है जी। उससे एक पुराने से नए म्यूजियम में गई तो एक मौका मिला, मैं वहां गया और वहां वो मोमेंट था कि वो मूर्ति पूरी नई लगी, एकदम नई लगी, और अब उस क्षण के बारे में वर्णन करना मुश्किल है, मैंने लिखा भी है। वो एक श्रृंखला शुरू हुई और लगभग 6 महीने में 85 कविताओं की लंबी श्रृंखला लिखा गई और 2019 की जनवरी में वो किताब आई यक्षिणी, और बहुत शायद लोगों को पसंद आई कि उसका दूसरा संस्करण भी आ गया, पेपर बैक आ गया 7-8 महीने के बाद। अभी पटना में हाल में संजय उपाध्याय जो NSD से पास आउट डायरेक्टर हैं और भी अब NSD के दोस्तों को बुला करके और यहाँ के लोगों के साथ उन्होंने 1.5 घंटे का पटना में नाटक किया 2 दिन उस पर, और दोनों दिन हाउसफुल रहा। लॉकडाउन के पहले, इस बार नए लॉकडाउन के पहले वो अंतिम प्रस्तुति थी पटना में। तो वो यक्षिणी ने मेरे मुझे बदल दिया, यक्षिणी की पूरी प्रक्रिया ने मुझे ठीक से एक नए इंसान के रूप में परिवर्तित कर दिया। अब मैं मॉल में कबूतर वाली मनोवृत्तियां या जो सोचने का तरीका था वो तरीका बदल गया, अब मैं दूसरे तरीके से देखने लगा संसार को और दुनिया को। ऐसा नहीं है कि जो कंज्यूमरिज्म या अत्याचार या जो कुछ भी चीजें हैं वो मुझे परेशान नहीं करती हैं, लेकिन मुझे लगता है कि वो चीज तो मैं कह चुका, कर्जे तहजीब में और मॉल में कबूतर में कुछ नई चीजें कहनी है। और यक्षिणी में कह देने के बाद मैं मिथकों में के क्षेत्र में घुसा, और मिथक वर्तमान, यक्षिणी मूलतः मिथक और वर्तमान का संवाद है और मनोचिकित्सा और कविता का संवाद भी, तो मनोविज्ञान और कविता का संवाद भी है और मनुष्य के भीतर का जो प्रेमी होता है उसका संवाद भी है।
मतलब वो अजीब सा, अगर आप नहीं पढ़ी है, आप उसे गुजरेंगे उस किताब से, तो फिर जो लोगों की प्रतिक्रियाएं आई वो इसी तरह की प्रतिक्रियाएं आई, और अभी तक शायद मुकम्मल तरीके से बात उस पर हुई नहीं है, किसी ने कुछ, किसी ने कुछ, किसी ने कुछ कहा है। बहरहाल तो वो किताब आई तो मैं बदल गया, छुट फुट कर कविताएं चलती रही, लेकिन सरस्वती की जो योजना बनी वो ऐसी कुछ नहीं थी। जनवरी महीने में मैंने कहा कि अब यक्षिणी का भूत उतरा, अब एक छोटी सी कविता सरस्वती पूजा के दिन फेसबुक पर डायरेक्टली लिखी थी, सीधे फेसबुक के वॉल पे, कई लोगों ने उस पर कमेंट वमेंट किया, लोगों को अच्छी लगी, और किसी ने कहा कि भाई इस पे तो आप श्रृंखला लिखी। मनीषा कुलश्रेष्ठ जी ने कहा था, वो फेमस राइटर हैं, उनके बहुत कई नॉवल्स हैं और सब अपने हमारे समय की बहुत ही महत्वपूर्ण रचनाकार हैं, तो उन्होंने मुझे कमेंट किया कि हमने कहा कैसे अब इतना ऐसे कैसे होगा, तो जैसे अक्षणी हुई बात आई गई हो गई, उसके बाद धीरे धीरे करके वो लॉकडाउन का माहौल बन गया और कविताएं एक के बाद एक के बाद एक होती गई, और अगली सरस्वती पूजा होते होते लगभग 95 कविताओं की पूरी श्रृंखला वो बन गई है, 200 पेज में फैली हुई, अभी उसकी एडिटिंग चल रही है। सरस्वती के बारे में ज्यादा क्या बताऊंगा, अभी अभी तो मुझे खुद भी पता नहीं है कि मैंने उसमें क्या क्या कहा है, बस इतना ही कहूंगा कि सरस्वती एक मेरी सरस्वती एक नदी भी है, एक मिथकीय भी है, मनुष्य की मेधाविता है, मनुष्य की रचनाशीलता है, लेकिन कुल मिलाकर वो मनुष्य की है। मेरी सरस्वती एक पृथ्वी है जिसके पास एक आकाश भी है, वो आकाश से संजोग से अभी कौंधा है, मेरा ख्याल है भूमिका में अगर मैं लिखूं तो जरूर लिखूंगा इसको, कि मेरी सरस्वती तो पृथ्वी की है, उसके पास एक आकाश भी है, वो आकाश से पृथ्वी सरस्वती नहीं है, और वो एक अलग तरह का काम है कि आप वो खंड काव्य भी नहीं कह सकते उसको, लेकिन पूरी की पूरी यात्रा जो है उसमें उसमें कई खंड है उसके, अभी तक जो किया है काम उसमें, पहले अंश में सरस्वती खुद नरेटर है, उसका नाम है वाणी, दूसरे में बहुत सारे माइथोलॉजिकल जो स्टोरीज हैं, तो कुछ पुरानी है और कई नई कहानियां हैं जो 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 मिथकों की भाषा में लिखी गई हैं, तो उसका नाम आख्यान है, तीसरा वाले का नाम है कवि, यानी कवि नरेटर है उसमें, चौथे में विविधा, उसमें बहुत सारे की चीजें हैं, उसमें उस्ताद अलाउद्दीन खान जो मैहर में सरस्वती के मंदिर के बाहर वीणा बजाते थे, महान अलाउद्दीन खान साहब बाबा, और बॉडी दली शाह से सरस्वती बात करती है, बहादुर शाह जफर से बात करती है सरस्वती उसमें, तो ये हमारी सरस्वती बहुत अलग तरह की है। और उसके बाद एक अंश है न्यूज, जो ग्रीक माइथोलॉजी के म्यूजेज हैं, तो हमारी सरस्वती तो बहुत श्रेयसी है, लेकिन जो ग्रीक म्यूजेज है वो प्रेयसी हो गई है, तो ये जो एक जक्सपोजिशन कह सकते हैं इसको, जक्सपोजिशन जो है इस पर पूरा सेक्शन एक है म्यूज करके, और उसके बाद एक सेक्शन है विनशन, विनशन उस इलाके को कहते हैं जहां सरस्वती नदी नष्ट हो गई थी, महाभारत में इसका जिक्र आता है, तो वो एक सेक्शन है जिसमें कई चीजें वो मनुष्यता के जो संकट हैं समकालीन सरस्वती के कॉन्टेक्स्ट में जिसमें हम बात कर सकते हैं, तो वो वाला पोर्शन है, और उसमें सरस्वती ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर को नरेट किया है एक लंबी कविता में, और जो बॉम्बिंग हुई थी उसको, और मेरा ख्याल है कि वो बहुत एम्बिशियस कंपोनेंट है उसमें उस विनशन वाले का, और आखिरी है विसर्जन। वैसे ही सरस्वती का जब ये पहली बार हम किसी मंच पे खुले में लोगों से साझा कर रहे हैं, अभी तो उसकी रीडिंग चल रही है, फिर हम देखें कुछ अंश कहीं कहीं छपेंगे, फिर हमारे प्रकाशक जो हैं राजकमल प्रकाशन जी, मैं उनसे कहूंगा कि भाई उसको छापिए, बिल्कुल यही यात्रा। बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन था, मतलब डेफिनेटली आई एम लुकिंग फॉरवर्ड फॉर सरस्वती, क्योंकि मेरे पास थोड़ी इनसाइडर इन्फॉर्मेशन थे तो थोड़ा कुछ पता था, अब बाकी लाइक लिस्टिंग फ्रॉम हॉर्सेस माउथ अब आपने खुद बता दिया, तो डेफिनेटली जो एक्साइटमेंट था वो और ज़्यादा बढ़ गया है। बिल्कुल पढ़ूंगी सर, और अगर पॉसिबल हुआ तो आपसे चर्चा भी करूंगी, अगर आपके साथ एक बात एक डायलॉग हो पाई तो डेफिनेटली विल आस्क, अगर मेरे इंटेलेक्चुअल बैरियर्स के ऊपर का होगा डेफिनेटली, तो अगर कुछ ऐसा लगा कि जो सर से समझना चाहिए बिल्कुल, तो विल कनेक्ट विथ यू सर ऑन दैट। थैंक यू वेरी मच सर। सर मेरा अगला क्वेश्चन था कि हमारे जनरेशन के लिए आप मेंटल हेल्थ और क्या पढ़ना चाहिए, कैसे इंगेज रहना चाहिए। सर क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन मेरा टेक्निकली ये था, लेकिन मुझे लगता है जैसे हमारी एक लेखिका जी ने भी, हमारे एक रीडर ने भी कहा है, सर आपके पास एग्जाम्पल की शानदार लाइब्रेरी है,
तो सर पूरा कॉन्वर्सेशन ही एक मैसेज था, एक इंस्पिरेशन था. तो शायद अब वो सवाल जो है इट हैज लॉस्ट इट्स चार्म, क्योंकि सब कुछ आपने बताया और बहुत ही डिटेल में बताया है. तो सर मुझे लगता है मैंने आपका प्रेशियस टाइम बहुत ले लिया है, इट्स मोर देन लाइक 1.5 आवर. तो हम कंक्लूड करते हैं सेशन को. सर बहुत अच्छा लगा, इट वॉज सच अ ग्रेट अपॉर्चुनिटी फॉर मी, इतना कुछ सीखा मैंने. हर लाइन में ऐसा लग रहा था कि कुछ नया सीख रही हूँ सर से. तो आई एम फीलिंग एक्सट्रीमली लकी. डेफिनेटली MLF के जितने भी टीम मेंबर्स हैं, हमारे लिसनर्स हैं, सबको आज जिंदगी का बहुत एक इम्पॉर्टेंट सार मिला, पॉइंट्स मिले. तो थैंक यू वेरी मच सर फॉर दैट. अब सर आप कंक्लूड करें प्लीज इस सेशन को बाय सेइंग समथिंग. सेशन आपका है, घर आपका, चाबी आपके पास. मैंने जो कहा चाबी अपने पास होनी चाहिए, चाबी जो खो गई है कोरोना के टाइम में, तो इस सत्र की चाबी तो आपके पास है. आप जब चाहे उसको ऑफ कर दें. मैं तो बस सेवा में हाजिर हुआ और मिथिला मेरे लिए बहुत ही क्या कह सकते हैं, मेरे लिए बहुत ही पसंदीदा जगहों में से है. मैं मिथिला अपने आप में जगह ही नहीं है, मिथिला तो जगह से ऊपर की चीज भी है. वो एक भौगोलिक इकाई नहीं है, एक जियोलॉजिकल एंटिटी नहीं है. वो तो जिनका जो कहते हैं कि भारत नहीं स्थान का वाचक, गुण विशेष नर का है, एक देश का नहीं शील या भूमंडल भर का है. तो मिथिला जो है वो किसी स्थान की चीज तो है नहीं. तो जो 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 मिथिला की संस्कृति में जो बहुत सारी चीजें हैं, जो एक सलीका है, जो एक मिठास है, जो एक कलात्मकता है, जो एक सृजनशीलता है, जो एक दार्शनिकता है, जो एक रागात्मकता है, उसका तो कोई जवाब ही नहीं. और मैं तो मिथिला में जन्म लेने के लिए और मिथिला से संबंध बनाने के लिए तड़पता रहता हूँ. तो लेकिन मेरा सौभाग्य है कि मेरे जीवन में मिथिला बहुत गहरे घुसा है और मिथिला से मेरी मुलाकात बहुत होती रही है. आप पलट के देखेंगे कभी, वो अपनी वॉल पे आप, मैं भेज दूंगा. या मैंने एक मजाक किया है मिथिला के साथ, वो आम्रपाली और अन्य कविताएं में है कि, तो वो मैं, वो छोटी सी कविता है, अपने वॉल पे आप डालिएगा, आपको आनंद आएगा. वो एक मगध का आदमी मिथिला से लड़ाई करता है उसमें, लेकिन उस लड़ाई में कितना प्यार है वो दिखेगा आपको. इसी के साथ बहुत अच्छा लगा मिथिला की वर्चुअल जमीन पे खड़ा होकर बात करने में. उम्मीद करते कि अगली बार मिथिला की जो वास्तविक भूमि है, वो आम के पेड़ और वो धान के हरे भरे खेत और वो मुस्कुराते हुए सुंदर लोग, उनके बीच में जाकर बात करूंगा तो कितना अच्छा लगेगा. बिल्कुल, थैंक यू सर. वी आर ऑनर्ड बीइंग अ पर्सन फ्रॉम मिथिला, ऑनर्ड, वी आर ऑनर्ड, फीलिंग वेरी गुड. सर हमारा MLF मधुबनी लिटरेचर फेस्ट भी आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार है समय देने के लिए. थैंक यू वेरी मच सर. लुकिंग फॉरवर्ड टू हैविंग सम अदर कन्वर्सेशन सम ऑन अदर प्लेटफॉर्म सम अनदर टाइम. थैंक यू सर. सर मैं अपने ऑडियंस को भी थैंक्स कहना चाहूंगी और इसके साथ ही हम आज का ब्रॉडकास्ट एंड करते हैं. ऑडियंस को मेरा धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार सर.